Hello everyone, a very glorious afternoon to you all. Once again, I wholeheartedly welcome you all over this meet and greet with a very humble heart. Hope you people are fit and fine, safe and sound, and you are doing your good at your best. Keep joining. And yes, I am on cloud 9. I am thrilled to bits. I am extremely delightful because very recently we have just undergone and completed 50 episodes over this meet and greet. There has been 50 guests and 50 cups of coffee. Keep joining. And yes, that has been a properly very enriching experience, you know, because connecting with people, connecting with like-minded people, connecting with people from different backgrounds, different cultures, sharing people's stories, getting to know their inspiring and life journeys, their success stories and all. Truly, believe me, it has been a very productive and fruitful experience for me personally even. And I hope that you people must have got an number of quick insights and valid conclusions from all these Insta lives till now. But yes, this journey, it went along that way, but it was not planned in the initial days. But yes, now we will be doing that for sure in the near future. We will be continuing all these episodes and all. And thank you to everyone who has been on the show. Thank you to everyone whom I connected with. And thank you to everyone who just supports me in whatever I do. This journey would not have been possible without your continuous effort, constant effort. A very glorious afternoon, Gaurav. Thank you for joining. And today's session is also gonna be very exciting and exhilarating because today I am gonna joined with YouTuber Swati Kakra. Yes, she is a proud homemaker. She is a software employee turned YouTuber. You can check out her channel as well. That is Style with Passion. It's having amazing content. Yes, she is here. Let me quickly add her and we can get started and we will take this conversation ahead. Hello, hello, ma'am. Hello, hello. How are you? I am very well, ma'am. What about you? I am good and was very excited to have this live show with you. Yes, same here. And I would like to welcome you here, ma'am, because we have completed 50 plus episodes. Now it's episode 52, I think, or 51. And I am quite delighted to have you today. And congratulations to you too. And thanks for inviting me. I am the 51st guest of you and a very warm welcome to you also because my channel people will also be watching you. Yes, for sure. We will be having both audiences. And yes. Firstly, I would like to tell you that my mother is your ardent follower, ardent subscriber of your channel. And she guided me that I should take your interview. Thank you so much. I should thank your mother if she is watching now. And thank you, auntie. Thank you so much. Yes. So, ma'am, how it has been your day? It's like any other normal day or anything special? Because lives are something you have to wrap up all your household chores and all. So, I was like running like a train since morning. I got up, prepared breakfast, then lunch also I prepared. Otherwise, you know, I simultaneously do all my work while shooting because I do everyday vlogging also. All 365 yes. days, I post my videos. So, it's all time shoots and also this today, it was very busy day actually. So, I finished my work and taking bath. Now, finally, I'm with you to attend this live. Yes, but that's great. That's remarkable. Even I was also very excited to join with you. Okay. Thank you. Thank you. Yes. And even I also came home. That's why it got delayed. You know, there was one conference. Okay. In which I was called from 10 a.m. I was there. Right now, got into home. Okay. Yes. So, ma'am, firstly, many, many congratulations to you that all that you have achieved till now, all the milestones that you have set as a woman. And for us, you are truly a successpreneur. Thank you. Thank you so much. Yes, you are a boss lady out there. And you are transforming people's lives. You are providing great content.
And that's why, Yeah. that's why you are very genuine, you are very lively, you are showcasing all your life experiences and all. That's why people are giving you that much love and affection. Yes. True. Thank you. And the purpose for which I am here, that has been fulfilled. Because if even a single person get influenced with my videos and Yes, then your get job is done. motivated and make changes in their life, what else we need? Because Yes. today YouTube or any social media platform, let it be Instagram and all, this is a platform to add value to people. And if you are capable to do that, then your work is done. Yes, absolutely. And I can totally relate and understand, because as I said it in the initial days, I did not plan that we will be going further in this direction. We will be completing half a century, 50 episodes, but it went along that way. And it's quite enriching and productive experience for me personally as well. When we Yeah, are and getting to know as life per your stories. conversation, I could recollect one thing. My father read somewhere some quotation. If you don't start anything, you will keep thinking, इसको ऐसे शुरू करते हैं, इसको ऐसे. If you over plan, you will not be able to start. Yes, So very true. without planning it very, properly, just start it. Once you start, your way will it will automatically get open. तो शुरू Yes. करना किसी काम को बहुत ज्यादा जरूरी है. अपने आप उसके बाद तो चलता जाता है, बिकॉज यू विल गेट मोटिवेटेड विद योर वर्क एंड पीपल विल ऑल्सो मोटिवेट यू. यस, आई एग्री 100%. और कभी भी आप इतना ओवर थिंक मत करो या किसी का पीपल्स का हाँ ओपिनियन उस टाइम पे मत लो, आप अपने डिसीजंस खुद लो. एग्जैक्टली राइट. Yes, and as ma'am, your followers are also here, so I would like to tell everyone that if you people have certain type of questions to ask, then you can also drop down either in the comment section or in the question box, and ma'am would love to answer all of those. Definitely, definitely. Yes, so ma'am, as Already you are many people a are saying hi. yes, so firstly give them a huge hi from your side. A very good morning बोले, अभी तो गुड आफ्टरनून हो गया. तो वेरी ब्यूटीफुल गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू. सो यू कैन पोस्ट ऑल योर क्वेश्चंस एंड जिनका भी सवाल था स्वाति. एक्चुअली आई एम अ साउथ इंडियन कहने के लिए, यस. बट मेरी हिंदी जो है बहुत फ्लुएंट रहती है. इफ यू सी माई वीडियोस एंड ऑल, सो पीपल हैव दिस ह्यूज क्वेश्चन, हाउ योर हिंदी इज सो फ्लुएंट. तो द या रीजन, मेरे पापा आर्मी में थे, तो दैट्स व्हाई मैं पूरा पली बड़ी नॉर्थ में हूँ. तो यहाँ पे आज आपको जो भी पूछना है, सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा. तो यू कैन गो अहेड आस्किंग योर क्वेश्चंस टू. यस, एंड मेक दिस सेशन क्वाइट एंगेजिंग एंड इंटरेक्टिव. यस, एब्सोल्युटली. यस, सो मैम, एज यू आर अ ग्रेट यूट्यूबर, बट वी विल बी डाइविंग इन टू ऑल डेट, वॉट एवर यू आर इन टू, वॉट काइंड ऑफ वीडियोज यू अपलोड, एंड इवन पीपल लव यू, दे वॉच ऑल योर वीडियोज. बट फर्स्टली आई वुड लव टू नो डेट हु इज स्वाति एज अ पर्सन, एज अ ह्यूमन बींग. As a human being, so actually I have completed my post graduation in commerce, and ओके. then I finished my exams on August 2nd, and within 6 days I got job in MNC. Just ओके. 6 days, there was no rest in my life, I would say, because generally लोग थोड़ा वेट करते, पढ़ाई खत्म हो गई, शायद अभी इंटरव्यू फेस करने के बाद जॉब आने में बड़ा टाइम लगेगा. लेकिन मुझे बिल्कुल टाइम नहीं लगा. एग्जाम खत्म हुए, इंटरव्यू आया, आई वेंट फॉर इंटरव्यू. 6 days के बाद आई गॉट जॉब इन एमएनसी. इट्स सो उसके सून. बाद सो सून. तो बहुत लोग जैसे घर का काम सीखेंगे टाइप, वो मेरे को चाय बनानी तक नहीं आती थी, दाल रखनी तक नहीं आती थी. आज तो मैं खाना बनाने में एक्सपर्ट हूँ, बस झटपट बना देती हूँ. तो मतलब लाइफ की जर्नी जो है आपको इतने सारे एक्सपीरियंस देती है कि ना, आप बहुत सारी चीजें सीखते चले जाते हैं, एंड जब पीछे मुड़ के देखते हैं, अरे हम कैसे थे और कैसे हो गए, तो खुद को ही एक सरप्राइज मिलता है. यस. मैंने उसके बाद 2.5 ईयर्स जो है एमएनसी कंपनी में जॉब करी. एंड उस टाइम पे मेरा शादी करने का कोई इरादा नहीं था बिल्कुल भी, बिकॉज तब मैं ऑलरेडी टीम लीडर की पोस्ट पे पहुंच रही वाली थी. आई वॉज प्रोसेस स्पेशलिस्ट. तो ओके. मुझे एज अ ट्रेनर जो है फिलीपींस भेज रहे थे उस टाइम पे. तो वो ओ अभी तक मैं कभी अब्रॉड भी गई नहीं हूँ, तो वो मेरा फर्स्ट अपॉर्चुनिटी होता अगर मैं जाती. मेरे को पूरी टिकट्स बुक हो गई थी, बट पेरेंट्स का था भाई शादी फिक्स हो गई है, अब कर लेनी है, डिले नहीं करना है करके, तब मैंने वहां पे जॉब छोड़ दी. एंड हैदराबाद में थी वो जॉब. सो ओ उसके बाद नाउ आई एम इन विजयवाड़ा. सो विजयवाड़ा इज नॉट अ बिग सिटी, छोटा सा सिटी है. यहाँ पे एमएनसी वैसे कुछ है नहीं अभी, तो ऐसा भी नहीं था कि मैं ट्रांसफर लेके यहाँ किसी और एमएनसी में ज्वाइन हो जाती. तो ऑल ऑफ अ सडन एकदम बिजी लाइफ से एकदम एम्प्टी लाइफ में एंटर हो चुकी थी मैं. तो मतलब जब आप बहुत ज्यादा बिजी होते हो और एकदम एम्प्टी होते हो ना, सारा खाली घर शैतान का घर होता है बोलते हैं ना जैसे, तो बिल्कुल.
तो मुझे सारे नेगेटिव थॉट्स आते थे, हर कुछ मतलब गलत ही सोचती रहती थी कि मैंने शादी क्यों कर ली, मेरा ये हो गया, मैं क्या कर रही थी, मैं कैसी थी करके। तो एट दैट टाइम, उस टाइम पे इतना नेट भी नहीं था, तब थोड़ा सा जो है अगर 50 रुपए का रिचार्ज करते थे तो कुछ आधा घंटा नेट चलता था, तब रिलायंस का था, पता किसका था। ये इट वॉज इन 2010 की, 10 या 11 की बात है। तो थोड़ा थोड़ा मैं देखती थी, वो थोड़ा सा रिचार्ज करने के बाद खत्म हो जाता था, पर तब पता नहीं था कि भाई यूट्यूब क्या है, बस देखते थे क्यों वीडियो अपलोड कर रहे लोग, वो भी नहीं पता था। मुझे उससे पहले आई यूज टू वर्क विद फॉरेन क्लाइंट्स ऑन डिफरेंट यू नो वेबसाइट डेवलपमेंट, मेरी वेबसाइट भी है, इट इज swatisfashion.com। तो आई यूज टू वर्क विद फॉरेन क्लाइंट्स डिजाइनिंग देयर वेबसाइट्स एंड राइटिंग कंटेंट, वो सब करती थी। तो मैं उसमें भी थोड़ा अपने आप को एंगेज रखती थी। उसके बाद YouTube देखना शुरू किया तो थोड़ा थोड़ा नॉलेज आने लगा, बट स्टिल कुछ पता नहीं था कि भाई इससे पैसे भी कमाए जा सकते हैं करके। मुझे लगता था क्यों यू, बस देख के ये मोटिवेशन आता था, यार ये तो ऐसा दिखा रहे, इससे बेटर टैलेंट तो मुझ में है, मैं भी तो बहुत कुछ सिखा सकती हूँ या कर सकती हूँ करके। ऐसे देखते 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 शादी के बाद मैंने जब सोचा शुरू करने की, तो फर्स्ट प्रेगनेंसी आई, उसके बाद ये डिलीवरी प्रोसेस ये सब में 1 साल निकल गया। उसके बाद मैं सोचा चलो अभी शुरू करते हैं, फिर दोबारा कंसीव कर लिया, बीच में मेरे 2 अबॉर्शंस हो गए, तो 2 साल उसमें निकल गए। उसके बाद फिर मेरा सेकेंड बेबी आ गया, तो स्टार्टिंग के जो कुछ 7-8 साल है ये प्रेगनेंसी अबॉर्शन इस सब में ही निकल गया। इस दौरान मैं देखती रहती थी, लेकिन शुरू कैसे करना है वो मतलब यस मोटिवेशन एंड आया दैट नहीं मस्ट था। बी वेरी हार्ट ब्रेकिंग एंड डिस्ट्रेसिंग टाइम फॉर यू. डिस्ट्रेसिंग बिकॉज आप मेंटली इतना डिस्टर्ब हो जाते हो, और शादी करने के बाद हर एक लड़की की लाइफ में जो है बहुत सारे मतलब लड़कों की लाइफ में भी आते हैं, बट आप एक घर छोड़ के आते हो तो दूसरे घर में एडजस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। एवरीवन हैव देयर ट्रेडिशंस एंड ऑल, तो यस अपने आप को कहीं ना कहीं मेरे को रिस्ट्रिक्ट रखता था, यार मैं एक बर्ड थी, अभी लग रहा है कि मैं एक मतलब 4 दीवारी में बैठी हूँ, कुछ कर नहीं रही हूँ, मैंने इतनी पढ़ाई करी है, क्या हो क्या रहा है करके। देन देखते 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 एक दिन मैंने आज आपको ही बता रही हूँ सच्चाई, क्योंकि जी जब आप मेंटली डिस्टर्ब होते हो हस्बैंड से भी थोड़ी अनबन हो जाती रहती है, तो एक दिन हमारे हम दोनों की अनबन हो गई, और मैंने मेरे को बहुत गुस्सा है, क्या करना है क्या क्या है, 2 दिन बात नहीं करी हमने। उसके बाद उस गुस्से में मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया, ओके सो इट वाज तो आउट ऑफ एग्रेशन एक्शन फॉर आउट यू ऑफ एग्रेशन मतलब कि नहीं अभी एक्सीडेंटली. मुझे कुछ ना कुछ करना है, आई डोंट वॉन्ट टू सिट एम्प्टी। उस झगड़े के बाद व्हेन आई वाज नॉट टॉकिंग टू हिम, तब मैंने शुरू किया अपना चैनल। तो बोलते हैं ना जो भी होता है अच्छे के लिए. अच्छे के लिए होता है बोलते हैं ना, मतलब मेरे मुझे ऐसा लगता था कि मैं अगर इंडिपेंडेंट नहीं हूं तो मुझे शायद वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है या वो चीज नहीं मिल रही है, तो आई वॉन्टेड टू बी इंडिपेंडेंट। तो वो रीजन मैं हमेशा मैं बहुत पहले से स्टार्ट करना सोच रही थी, लेकिन मैं सोचती थी कि यार नहीं, इसको ना इतना अच्छा इतना अच्छे क्लैरिटी के साथ वीडियो बनाएंगे और उसके बाद डालेंगे। वो सोचते सोचते ही 2 साल निकल गए, मैंने बोला अभी तो होता छोड़ो। है तो ऐसे. मैंने उस टाइम पे उस 2 दिन में मेरा सबसे पहला वीडियो था, एक हेयर स्टाइल का वीडियो जिसमें मैंने एक हेयर स्टाइल बनाई थी। मैंने बोला अभी क्लैरिटी गई भाड़ में, पहले पहला वीडियो चले जाना है। उस टाइम मुझे पापा का वो जो कहा हुआ कोटेशन याद आया, पहले शुरू कर देना चाहिए काम, उसके बाद ऑटोमेटिक ट्रैक में आ जाता है। तो इस हिसाब से जो है मैंने अपनी यूट्यूब जर्नी जो है एंट्री ली, एंड मेरे ख्याल से बहुत सारे यूट्यूब मैंने बहुत सारे जैसे अभी फ्रेंड्स भी बनते हैं, बहुत सारे लोगों ने बोला भी है कि हर किसी ने किसी जो जिसने भी YouTube चैनल ओपन किया ना, कोई ऐसा आड़ा तोड़ आड़ा टेढ़ा मोड़ ही आया जहाँ पे दे स्टार्टेड लाइक दिस। तो उसके बाद आई स्टार्टेड YouTube एंड कंप्लीटली एक सॉफ्टवेयर की जिंदगी को छोड़ के YouTube में घुसे, एंड YouTube के बारे में कुछ नहीं मालूम था। धीरे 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 जैसे जैसे आगे बढ़ते गए, अच्छा हमको पता नहीं था भाई सॉन्ग्स नहीं डालते हैं इसमें, कॉपीराइट आ जाता है करके। जब एक दो कॉपीराइट आए तब झटका लगा, भाई भैया वो तो डिलीट करनी पड़ेगी वीडियो। तो धीरे यस धीरे एंड देर आर जर्नी के मेनी थ्रू जो टेक्निकल है थिंग्स दैट यू नीड टू कंसीडर. यस, सो दैट वे आई हैव एंटर्ड इनटू यूट्यूब। दिस इज द क्या बोलते हैं एकदम ओपन चिट्ठा व्हिच आई हैव टोल्ड यू नाउ, सो दिस इज व्हाट यस स्वाति। एंड उसके बाद से द डे व्हेन आई स्टार्टेड माय यूट्यूब, उसके बाद तो सबको मालूम है कि व्हाट आई डू, हाउ आई डू एंड व्हाट एम आई, वो तो सबको मालूम है, सो दैट्स स्वाति। यस बट वाओ वंडरफुल एंड आई मस्ट से दैट योर स्टोरी इज क्वाइट टचिंग यू नो बिकॉज इन द इनिशियल डेज यू मस्ट बी ऑफ नॉट दैट मच कॉन्फिडेंस. यू वर नॉट हैविंग दैट मच रेस्पेक्ट डिग्निटी एंड कॉन्फिडेंस एंड यू मस्ट नॉट हैव सेल्फ रियलाइज्ड योरसेल्फ आल्सो. क्योंकि हमें कभी कभी हमें नहीं हम एक रैंडम में स्टार्ट कर देते हैं बट वो हमें विद टाइम रियलाइज होता है कि वी आर गोइंग ऑन द राइट ट्रैक.
Yes, but many Right, right. congratulations to you, ma'am. And Thank you. still other than YouTube channel, still there are many your achievements that we'll be talking about later. Yes. Definitely. So when you just started initially, then what was the thought process like? What was the mindset that in on what domain you will be making videos? When I started, I thought ki, I did not know that we have to select a particular niche and we have to follow like that. Because when I watched on YouTube, people used to post different videos, let it be, beauty, fashion, or some hacks or something. So I did not get any idea ki particularly ek niche hona chahiye. So I thought whatever I deliver to people, that should be informative. Let it be anything. Because after Yes. being a housewife, you do so many things and there are so many things which you can make other people learn. So that way I started with the hairstyle and then I shown this kitchen organization, house organization and home decor kind of thing. So I started with mixed content. Then later when I posted one video on menstruation cup, menstrual Okay. cup. So I was the first one in India who posted that video. उससे पहले कोई किसी ने भी मेंस्ट्रुएशन कप के ऊपर कोई वीडियो ही नहीं बनाया था. तो वो वीडियो वायरल होने के बाद इंडिया में बहुत सारी, अब तो बहुत सारी ब्रांड आ गई है. तो वो वीडियो वायरल हुआ, उसके बाद आई अंडरस्टूड ओके, इंफॉर्मेशन अगर अच्छी होगी तो पीपल विल लाइक इट. बट मुझे फिर भी नहीं पता था कि अगर आपका एक वीडियो वायरल हो रहा है तो उस कैटेगरी में ही आपको वीडियो बनाने है करके. क्योंकि उसके बाद वो पता लगा, अगर अगर कोई इंटीमेट टॉक्स कुछ करता है तो वो इंटीमेट टॉक्स ही कर रहा है. कोई अगर होम डेकोर कर रहा है तो वो होम डेकोर ही कर रहा है. लोगों ने तो रेस्ट्रिक्ट कर लिया है अपने आप को. हाँ, तो फिर मैंने, मेरे को तब भी पता नहीं था, लेकिन अभी भी लोग बोलते हैं अगर आप एक नीच के साथ जाए किसी में, अगर वेबसाइट भी आप कर रहे हो तो एक नीच पे होनी चाहिए वो. तो वैसे यूट्यूब भी अगर आप एक नीच के ऊपर फॉलो करते, जैसे अभी आप इंटरव्यूज ले रहे हो, आपका कैटेगरी ये है, अगर आप इसी में आगे जाते रहोगे तो यू विल ग्रो. अगर आप इसमें बहुत सारी चीजें मिक्स कर दोगे तो पीपल विल गेट गेट कंफ्यूज के वॉच क्या करना है. तो वहां दिस पे हैपेंस. यस, तो मैंने उसके बाद मेनली ये फोकस किया कि मुझे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ही डालनी है, लेट इट बी इन द फॉर्म ऑफ ब्लॉग हो गया या कैसे भी हो गया, इन्फॉर्मेशन डालना है. तो आई कंटिन्यूड दैट वे. बट ब्लॉगिंग मेरे पिक्चर में नहीं था कि ब्लॉग किसको बोलते हैं, वो भी मुझे पता नहीं था. बट ये ट्रेंड स्टार्ट हुआ ब्लॉगिंग, क्या अभी रोज आप जो भी कर रहे हो शूट करते जाते हो तो वो भी एक पार्ट हो गया इसका. अदरवाइज चाहे मेरे ब्लॉग्स हो चाहे मेरा कोई डेडिकेटेड वीडियो हो, मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि उसमें कहीं ना कहीं मैं वैल्यू जो है मेरे सब्सक्राइबर्स को, फ्रेंड्स को दे पाऊँ. तो यस. आई पोस्ट ब्यूटी, फैशन एंड लाइफस्टाइल मिक्स वीडियोस. बट दैट्स फिनोमिनल, दैट्स स्पेक्टेकुलर. यू नो कि यू आर वर्किंग अपॉन द होलिस्टिक डेवलपमेंट एंड यूनिवर्सल डेवलपमेंट ऑफ पीपल, कि उनकी पूरी पर्सनैलिटी डेवलप हो. एंड एट द सेम टाइम यू आर ऑल्सो क्रिएटिंग सोशल अवेयरनेस, कि कुछ कुछ इश्यूज पे आप बात करो, आपकी वीडियोज उन पे भी दर्शाई गई है. तो आई थिंक दैट्स क्वाइट अप्रिशिएबल कि कुछ कुछ टाइम पे ऐसा कॉन्टेंट भी आए और हर टाइप का कॉन्टेंट मिल रहा है, क्योंकि आपका ऐसा नहीं है कि कोई एक सेलेक्टिव टारगेट ऑडियंस हो. बट आई थिंक पूरे वो पूरे सोशल एनिमल्स सारे ह्यूमन बींग्स पे अप्लाई करती है. यस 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 यस. सो मैम, स्टार्टिंग में आपकी पहली वीडियो कौन सी थी? मेरी पहली वीडियो हेयर स्टाइल की थी, जैसे मैंने बताया ना, हेयर ओके. स्टाइल एक बनाई थी मैंने, डिफरेंट सी थी तो वो बना दी मैंने. उसमें इतना, अगर आप उस वीडियो को देखोगे तो उसमें वॉइस क्वालिटी भी एकदम लो आती है. उस टाइम पे जो मैं पहले फोन से शूट करती हूँ, मैं तो फोन से जो शूट करती थी इतनी क्लैरिटी नहीं थी उसमें, तो वॉइस कितनी भी इंक्रीज करो इतनी बढ़ती नहीं थी. तो वो पहला वीडियो में आप मेरा बात करने का स्टाइल देखोगे, अगर कुछ भी देखोगे ना, आई लुक वेरी इनोसेंट, एकदम मासूम. मतलब है तो अभी भी नो डाउट इनोसेंट, मतलब आई एम फेयर जेन्यून, लेकिन जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है ना, आप वर्क करते रहते हो, जब लोग आपको सपोर्ट करते हैं तो वो मोटिवेशन की वजह से आप में और कॉन्फिडेंस जो है बढ़ जाता है. सो दैट इज अ ग्रेट अचीवमेंट फ्रॉम माई एंड. मैं बोलती हूँ कि घर बैठे बैठे किसी पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लास को आपको ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है. किसी भी इंटरव्यू में जाने से पहले बोलते हैं ना, यू आर योर शीशे के ओन सामने खड़े बॉस. हो जाओ, शीशे के सामने खड़े होके बात करके देखो. तो दिस यूट्यूब इज अ शीशा फॉर मी. एंड इट इज एट द सेम टाइम इट इज ऑल्सो योर मैटर ऑफ सेल्फ एक्सप्रेशन, कि यू नो वट यस. एवर योर लाइफ एक्सपीरियंसेस आर, यू आर पोर्ट्रेइंग डेट. एंड वो कुछ ऐसा नहीं है कि वो कुछ सेलेक्टिव है, जैसा मैंने कहा, वो दे अप्लाइज फॉर एवरी वन. एब्सोल्युटली. यस. सो मैम, विद टाइम यू मस्ट हैव डेवलप्ड
यू नो टेक्निकली ऑल्सो, टेक्निकली यू मस्ट बी नाउ यू आर टेक्नोलॉजी सेवी, एंड सारी अपडेट्स आप टाइम के साथ आपको मिलते गए, आपने अपग्रेड की अपनी स्किल जैसा आपने कहा. जी मतलब कुछ चैलेंजेस इसमें बीच में आए जो आपने फेस करे हो? ऑफ कोर्स, क्योंकि पहले व्हेन आई स्टार्टेड आई डिड नॉट नो हाउ टू डू एडिटिंग एंड एट दैट टाइम आई डिड नॉट इवन नो हुम टू अप्रोच टू लर्न दैट बिकॉज एज माय फादर वाज इन आर्मी सो आई हैव सीन डिफरेंट सिटीज एंड मेरे हस्बैंड जो है ही इज अ पुलिस इंस्पेक्टर एंड ही इज ऑलवेज बीन इन साउथ साइड. सो क्या होता है अगर आप चार जगह घूमे हो आपका मेंटेलिटी अलग रहता है एंड अगर एक बंदा है जो एकदम कंजर्वेटिव है बहुत है तो हर चीजों के लिए उनको सेट करना जरा मुश्किल होता है राइट कि अभी तक लड़की घर में बैठी है एकदम से कहाँ चले जाएगी वो वाली चीजें रहती है ना. सो इट वॉज डिफिकल्ट टू टैकल ऑल दोज थिंग्स. मैं कुछ भी करती हूँ तो हस्बैंड पूरा उसमें सपोर्ट करते हो कि यू डू एनीथिंग फर्स्ट ऑफ ऑल एक बोलते हैं ना एक स्टेज पे पहुंच जाओ उसके बाद नेक्स्ट स्टेप सोचेंगे. लेकिन स्टार्टिंग से ही आप अगर कुछ और करना चाहोगे विदाउट एनी एफर्ट्स तो कैसे वो होगा. तो इसलिए स्टार्टिंग में मैंने खुद एवरीथिंग व्हाट एवर आई एम डूइंग ऑन यूट्यूब और व्हाट एवर आई हैव लर्न एवरीथिंग इज फ्रॉम यूट्यूब ओनली. तो एडिटिंग कैसे करनी है या कुछ भी जो भी है टेक्निकल थिंग जो कुछ मुझे डाउट आता था या तो गूगल पे मारो या तो यूट्यूब पे आके चेक करो ओके हाउ टू डू दिस हाउ टू कट हाउ टू स्प्लिट. अभी ये भी पता नहीं है कि एडिटिंग करते टाइम स्प्लिट कैसे करना है कट कैसे करना है. तो एवरीथिंग आई वॉइस यूज टू ओवर ट्राई. भी. हाँ वॉइस ओवर कैसे करना वॉइस ओवर में मैं इतने लंबे लंबे प्रोसेस पहले करती थी धीरे धीरे पता लगा भाई कैसे करना है करके क्योंकि उसके ऐप के अंदर ही जैसे फिल्मोरा है उसके ऐप के अंदर ही वॉइस ओवर होता है करके पता नहीं कहाँ पे है वो ऑप्शन. तो अगर करते थे वॉइस ठीक नहीं आता था तो उससे रिलेटेड 10 वीडियो देखने के बाद फिर यू नो इम्प्लीमेंटेशन शुरू होती थी. तो इट वॉज यू नो लर्निंग एंड इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस साइड बाई साइड. तो टेक्निकली हर्डल्स भी बहुत सारे आते थे क्योंकि पता नहीं था. तो धीरे धीरे जो है फ्रेंड्स थोड़े बहुत बने उनकी भी थोड़ी बहुत हेल्प लेते थे जैसे कभी कभी. लेकिन इतनी ज्यादा भी कोई हेल्प करता नहीं है उनको लगता है ना कि उनके मतलब कंपटीशन यस, कि कंपटीशन है. है. तो थोड़ा बहुत बताने के बाद भाई अब तो ज्यादा पूछ रही है भाई नहीं करके लोग उसके बाद स्टॉप कर देते थे. तो स्ट्रगल के साथ स्ट्रगल तो आज भी चल रहा है आज भी चल रहा है. तो यस, इट्स अ ऐसे पार्ट ऑफ लाइफ. पार्ट ऑफ लाइफ. तो दैट्स हाउ ऐसा चलता रहा जो अभी तक कायम है. यस, बट दैट्स रियली वेरी अप्रिशिएबल. यू नो दैट योर हस्बैंड ऑल्सो सपोर्टेड यू. आई थिंक दैट इज ऑल्सो अ ग्रेट डील, एंड यू मस्ट बी वेरी लकी एंड ग्रेटफुल दैट योर फैमिली इज ऑल्सो वेरी सपोर्टिव, योर हस्बैंड इज सपोर्टिव. क्योंकि कभी कभी एक हमें एक बैक स्टेज हमें एक वो कॉन्फिडेंस चाहिए, वो सपोर्ट चाहिए होता है फ्रॉम आर रिलेटिव, फ्रॉम आर फैमिली. आई थिंक वो फिर चार चांद लगा देता है हमारे वो अलग अलग सपोर्ट भी तभी बेंचर्स में, हम जो मिलता भी है काम यस करें. वो सपोर्ट भी तभी मिलता है जब आपको लगता है आपके हस्बैंड को या आपके फैमिली मेंबर्स को लगता है कि आर यू आर कैपेबल एनफ टू गो अहेड विद दिस एंड वो कैपेबिलिटी आप उनको प्रूव कर चुके हो. वो यूट्यूब पे आके नहीं उससे पहले फैमिली लीड करते टाइम बच्चे संभालना घर को संभालना घर की फाइनेंशियल चीजों को संभालना नॉट अ स्मॉल थिंग. तो ऑब्वियसली. जब वो चीजें मैनेजमेंट देखते तब सामने वाले को ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि भाई कुछ भी कर सकते हैं. तो वो भी हमारे ऊपर ही रहता है कि हम उनके ऊपर कैसा इन्फ्लुएंस करते हैं. यस, आई एम ऑल्सो ऑफ द सेम ओपिनियन. एंड आफ्टर मैरिज, यू नो जैसा आपने कहा कि अलग हमारा लाइफ स्टाइल, हम अलग लाइवलीहुड में एंटर करते हैं, अलग एक फैमिली हो जाती है हमारी, और वहां पे बहुत सारी चीजें चेंजेस होती हैं. तो फर्स्टली यू नीड टू प्रूव योर सेल्फ एट दैट टाइम टू दोज सिटीजन्स, और फिर उसके बाद आपकी वो इनर बॉन्डिंग है, ह्यूमन बॉन्डिंग है, एलमाइटी गॉड का साथ है, तब वो चीजें फिर आगे होती हैं. बट दैट्स बिल्कुल ऑल, हैट्स ऑफ टू यू मैम, दैट यू आर ऑल्सो, पीपल आर कमेंटिंग हियर, मैम यू आर माई इंस्पिरेशन. थैंक यू सो मच. एंड मैं आज आपको पूरी इतनी सच्चाई इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं कोई भी काम शुरू करने के लिए करने से पहले एंड इंस्टाग्राम में भी नीचे भी कमेंट करते हैं हमको भी यूट्यूब चैनल शुरू करना है शुरू करना है. शुरू करने के लिए अगर आप 10 बार किसी से पूछोगे बहुत लोग पूछते थे हम कंटेंट क्या शुरू करें. अगर आपको खुद को पता नहीं है कि आपको कंटेंट क्या डालना है मेरे 2 आइडिया के बाद तीसरा आइडिया क्या होगा आपका. देन नो वन कैन हेल्प यू. सो आपको पता होना चाहिए कि आपका पैशन क्या है कि आप जिंदगी भर उसको कर सकते हो. अगर आपको पता है कि आप ये चीजें सिखा सकते हो या कुछ कर सकते हो आपको दूसरों को पूछने की जरूरत ही नहीं है कि हम नेक्स्ट कंटेंट क्या डालें. कुछ बोलते हैं यार दीदी हमने ना 50 वीडियो डाल दी मेकअप पे डाल दी नहीं तो होम ऑर्गेनाइज में वीडियो चल नहीं रहे. लेकिन इट्स राइट. नॉट दैट यू पीपल वॉन्ट टू सी वेरिएशन आपसे वो कुछ सीखना चाहते हैं.
तो आप एक दो आइडियाज के बाद अगर खुद में ही आप में आइडिया नहीं आएगा तो आप कल को वहां यूट्यूब तो ओपन है, आप कितने भी वीडियोस डालो, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। यानी कि आपके अंदर जो है आपका पैशन, आपको पता होना चाहिए कि आपको करना क्या है, तो दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। यस, वेरी तो ट्रू. आप सबसे पहले तो अपने आप को मैं सेल्फ रियलाइज करो और उसके बाद काम शुरू करो. जी जी बिल्कुल बिल्कुल यस एंड मैम, हेयर लीना हेमंत सिंह इज सेइंग, मैंने भी शुरू किया था यूट्यूब चैनल बट हस्बैंड के रिलेटिव से तंग आकर बंद कर दिया. सो आई थिंक दैट यू तंग आना, वेल पहली सेड. बात तो ये यस जो तंग आने वाली चीज है ना, मतलब यू आर गेटिंग इन्फ्लुएंस विद द नेगेटिव कमेंट्स या रिलेटिव। आपकी फैमिली बस आपका घर है। मैं तो बोलूंगी शादी के बाद आप किसी से भी एक्सपेक्ट मत करो, ना अपने मम्मी डैडी से, ना अपने पति के मम्मी डैडी से। इट्स ओनली यू एंड योर बच्चा एंड फैमिली। अगर वो आपको कुछ कहते हैं तब आपको बुरा लगना चाहिए, तब आप रो लो 2 मिनट बैठ के, क्योंकि आपको रहना उनके साथ है। कोई बाहर वाला बोलेगा वो तो है ही वैसे ही चिड़कू। रिलेटिव्स तो सबसे पहले चिड़ जाते हैं। रिलेटिव्स डेफिनेटली. का तो छोड़ो, मेरे को तो जब कोई नेगेटिव कमेंट करता है तो आई फील हैप्पी। कम से कम वो मेरे मेरे को क्रिटिसाइज करके मुझे बताते हो रहे भाई मेरी गलतियां क्या है। हाँ, डेट कम्स आउट टू बी अ तो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कि यू कैन यस इम्प्रूव एंड कंस्ट्रक्टिव, इम्प्रोवाइज फर्दर. जो एवी गाली वाली दे के चल जाता है उसको तो डोंट केयर, वो तो मतलब नजरअंदाज वाली चीज है। बट जो नेगेटिव कमेंट करता है, इफ इट इज अ कंस्ट्रक्टिव वन, देन आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो। एंड मैं तो बोलती हूँ नेगेटिव कमेंट से कभी भी किसी को इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। आपका पति, आपके बच्चे आपको कहीं हर्ट करते हैं तभी दिल में दर्द होता है। वो आपको पालने वाले तो है नहीं कोई, वो कुछ कह के चल जाएगा तो क्या होगा। किसी से भी फर्क पड़ना नहीं चाहिए। लीना जो कमेंट कर रहे हैं, मतलब जिन्होंने बोला कि आपने शुरू किया था, तो आप किसी को केयर मत करो, वो आपको पालने वाले नहीं है, आपको खिलाने वाले नहीं है। आप अपनी फैमिली को खिलाओगे अगर इफ यू वर्क विथ डेडिकेशन, तो आपको उससे इन्फ्लुएंस होने की जरूरत नहीं है। आप अपना फिर से यूट्यूब चैनल जो भी है आप कंटिन्यू करें मेरे हिसाब से। यस एंड डोंट बी अफ्रेड ऑफ एनीवन, जस्ट मेक अर्ली स्टार्ट. बस यू आर यस योर ओन बॉस. आप अपना पैशन को पहले रिकॉग्नाइज करो एंड देन आप स्टार्ट करो. जी बिल्कुल बिल्कुल यस अगेन शी इज सेइंग समथिंग. नो, वो बोलते हैं क्या नुमाइश लगा रखी है यूट्यूब पर, या हस्बैंड की सिस्टर ने कहा. अगेन, बोलने क्योंकि तो जैसा मैं मैंने बोलती कहा हूँ कि ना, चाहे सेल्फ एक्सप्रेशन का वो है, आप जो भी डाल रहे हो वो अगेन आपकी लाइफ जर्नीज बता रहा है. आपकी वो उनसे आप बोल कुछ भी है। पहली बात तो अगर आपको जो करना है आपने ठान लिया है, तो आपके घर मतलब आपके बाजू वाले क्या बोलते हैं आप उसको अनसुना करो। चाहे वो उनकी बहन हो, चाहे भाई हो, चाहे कोई भी हो, अगर आप सुनना शुरू करोगे तो आप अपना काम कभी नहीं कर पाओगे। बिकॉज इट्स आप वेरी अपने ट्रू. कंटेंट के बारे में क्या सोचोगे अगर आप उनके बारे में सोचते रहोगे तो। बिल्कुल. एंड आई रियली लाइक योर दिस इनिशिएटिव मैम, एंड योर थिंकिंग, योर ओपिनियन, योर व्यूज आर ऑल्सो क्रिस्टल क्लियर टू एवरीवन. आई थैंक थिंक यू सो मच। यस. एंड ऑब्वियसली एज यू सेड कि पहले तो आपको एक फर्म डिटरमाइंड होना पड़ेगा, आपको खुद रेजोल्यूट होना पड़ेगा अपने आइडियाज में. अगर आप खुद ही कंफ्यूज हो, खुद डायलेमा में रहोगे, तो आई थिंक और चीजें टफ हो जाती हैं. और आप अभी सोशल मीडिया में उतरने से पहले एक सोच लो कि आपको नेगेटिव कमेंट तो 110% आने ही है। क्या आप उनको ले सकते हो? इफ यू आर कॉन्फिडेंट एनफ, अगर आप ले सकते हो तभी आप कुछ भी, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे कोई भी हो, तभी आप अखाड़े में उतरो, वरना तो उतरो ही मत। कल को अगर आप एक कमेंट देख के रोना शुरू कर दोगे तो आपको कंसोल करने में ही बाजू वाले का टाइम चला जाएगा। यस इसलिए इफ यू आर डेयरिंग एनफ टू टैकल ऑल दोस थिंग्स तभी आप उतरो। राइट. सो मैम, फर्स्टली नाउ आई वी वुड लव टू नो दैट व्हाट एवर सब टॉपिक्स यू हैव शोन इन योर वीडियोस टिल नाउ, लाइक डिशेस, कलिनरी एक्सपीरियंसेस, और योर एनी पर्टिकुलर जर्नी, योर एजुकेशनल जर्नी एंड ऑल. या आई हैव ऑलमोस्ट यू नो आई हैव स्टार्टेड यूट्यूब इन 2017 एंड सिंस देन आई हैव बीन पोस्टिंग रेगुलरली। सो आई हैव शोन ऑल द थिंग्स व्हाट एवर पॉसिबल, ब्यूटी, फैशन, लाइफस्टाइल। तो इसमें सब कुछ आ जाता है। आई हैव शोन मेकअप, आई हैव शोन कुकिंग, आई हैव शोन होम ऑर्गेनाइजेशन, आई हैव शोन यू नो एसेंशियल हैबिट्स विच यू शुड यू नो कंसिडर टू हैव टू लीड अ हैप्पी लाइफ। देन रिलेशनशिप वीडियोज, देन इंटीमेट टॉक्स, लेट इट बी यू नो मेंस्ट्रुएशन कप हो गया, या एनी इंटीमेट टॉक्स विद अ वेरी डिग्निफाइड मैनर। लोग कुछ वीडियोज पोस्ट करते हैं इस सोच में कि अगर हम वल्गर बात करेंगे तो हमको व्यूज आएंगे, बट आई हैव नेवर बीन बिहाइंड द व्यूज। कंटेंट है, आप आपको यस अपनी डिग्निटी नहीं छोड़नी, क्योंकि आपका वीडियो जो है यूट्यूब पे फॉर एवर रहने वाला है जब तक यूट्यूब है।
तो कल को अगर आपका कोई वीडियो देखता है, उसको दोबारा आने का दिल करना चाहिए कि ना कि वापस जाने का दिल। तो आई हैव कवर्ड एवरीथिंग, रिलेशनशिप को कैसे आप स्ट्रांग बना सकते हैं, अप्स एंड डाउन्स पक्का आते हैं हर रिलेशनशिप में। अगर आज मैं एक सक्सेसफुल यूट्यूबर हूँ, हमेशा हंसते हुए दिख रही हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मेरे झगड़े नहीं होते, बराबर होते हैं, सबके होते हैं, क्योंकि घर में दो बर्तन है तो बजने ही है, कभी ना कभी तो बजने ही है। सो आई हैव पोस्टेड, जैसे आप मेरी अभी बातें सुन रहे हैं, तो जो जो मैं बोल रही हूँ, हर एक वर्ड, हर एक चीज का मैंने वीडियो पोस्ट किया हुआ है। तो ऑल द थिंग्स आर देयर ऑन माई चैनल। एंड मेरे यस बट ख्याल से दैट्स जो भी अमेजिंग. हाउसवाइफ और जो भी हाउसवाइफ मेरे चैनल पे आएंगी, या जो शादीशुदा है या जो नहीं भी है, अगर मेरे चैनल को ओपन करती है, कुछ ना कुछ जरूर सीख के जाएंगे वो। एंड जो स्पेसिफिक वीडियोस है, उसके मैंने प्लेलिस्ट बना रखे हैं, जैसे यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस है, प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोस है, अबॉर्शन रिलेटेड वीडियोस है, मतलब प्री एंड पोस्ट डिलीवरी आपको कैसे प्रिकॉशंस लेने चाहिए, अगर प्रेगनेंसी नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही है, तो वो सबके कैटेगरी बनाइए कि आपको पूरा मतलब ढूंढना ना पड़े, आप सीधा प्लेलिस्ट में जाके वो यूजफुल वीडियोस चेक कर सकते हैं। तो दैट्स हाउ। Yes, and for this I would also like to say for all whoever are my followers, then I would like to request you that kindly check out her channel, and obviously you will not be disappointed anymore, and you will get that fruitful advices and all, and they are on social issues as well, social awareness you are also creating, ma'am. And my mother is here, NA7103. ओह She थैंक is यू। saying I am a अच्छा, big fan of नमस्ते your नमस्ते success in life. नमस्ते नमस्ते Yes, आंटी, she is थैंक watching from the यू another सो मच। room. ओके दैट्स सो ऑसम, थैंक यू पेरीफोन आंटी। Yes. So ma'am, now if we talk about that main highlight of the past year 2020, then it would have to be the pandemic, right? COVID. So how it has been your lockdown experience or any kind of quarantine goals you were having? How you manage your time? एक्चुअली दिस विल बी द यादगार ईयर फॉर For all यूनिवर्स, of us. यस, क्योंकि अच्छा तो किसी के लिए हुआ नहीं है, एक आध को छोड़ के शायद, बिकॉज ऑफ दिस लॉकडाउन। बिफोर लॉकडाउन पीपल वर बिजी इन देयर लाइफ, सेलिब्रिटीज बोल लीजिए, इन सबको बोल लीजिए, सब अपने अपने काम में, शूटिंग्स में बिजी थे। जैसे ही लॉकडाउन आया, एवरीथिंग क्लोज, शूटिंग क्लोज, सब कुछ क्लोज, तो फाइनेंशियली ऑल्सो सबके जो है दिक्कतें शुरू हो गई। एट दैट टाइम यूट्यूब सबने ओपन कर दिया, आज इतने सारे सेलिब्रिटीज है, लेट इट बी एनी लैंग्वेज, हिंदी, इंग्लिश, तेलुगु, जो भी है, हर कोई यूट्यूब पे है। तो अभी यहाँ पे दिक्कत ये हो गई है कि हम लोग यूट्यूब से पहले बहुत अच्छा कमाते थे, बहुत अच्छा कमाते थे, बिकॉज पीपल यूज टू वॉच अस मोर। एज एंड व्हेन सेलिब्रिटीज एंटर्ड इन टू यूट्यूब, पीपल वॉन्ट टू सी हाउ दे आर डूइंग, वॉट दे आर डूइंग, वेन दे आर गेटिंग अप, मोर इंटरेस्टेड, राइट? अभी सेलिब्रिटी कब उठ रहा है, क्या कर रहा है, घर में झाड़ू पोछा लगा रहा है, बर्तन साफ कर रहा है, तो पीपल विल बी इंटरेस्टेड टू वॉच देम रादर देन वॉचिंग अस। सो हमारी जो ऑडियंस है पूरी, उधर को टर्न हो गई। सो उन हम लोग को सक्सेस अचीव करने में या हमारी फर्स्ट इनकम लेने में 6-6 महीने, 7-7 महीने लग गए, बिकॉज यस पहले जैसे YouTube का क्राइटेरिया है 4,000 वॉच आवर्स जो है वो कंप्लीट करने हैं, 1,000 सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं, तो ये क्राइटेरिया क्रॉस होने में, मतलब 4,000 आवर्स अगर आपको पूरे करने, तो सोच रहे हो आपको कितने वीडियोस बनाने पड़ेंगे कि उतना वॉच टाइम कंप्लीट हो। एंड लेकिन आप पहले ये सिर्फ सेलिब्रिटी कैसे, व्यूज एक क्राइटेरिया था उनका, बट नाउ इसीलिए उन्होंने टाइम कर दिया है कि अगर कोई एक टाइम क्लिक कर कर दिया दे है, तो वो व्यू तो मिल हाँ जाएगा, बट टाइम कैसे होगा? हाँ तो अब क्या हुआ, हम लोग को अगर हमने YouTube चैनल आज शुरू किया है, तो स्टार्टिंग में व्यूज कैसे आते, 50, 100, मेरे को मेरा जब पहला वीडियो मैंने डाला था, उसके स्टार्टिंग के 5-6 व्यूज तो खुद के मेरे ही थे, क्योंकि मैं अपने हस्बैंड के फोन से देखती, फिर दूसरे फोन से देखती, फिर अपने फोन से दोबारा देखती, तो 5 ऐसे हो गए। तो उसके बाद किसी और ने देखा, तो 7 व्यूज हुए। तो एक एक व्यूज इतना कीमती था उस टाइम पे, एक एक व्यू, इतनी एक व्यू में इतनी खुश हो जाती, बाप रे यार किसने देख लिया मेरा वीडियो करके। तो इतनी मेहनत लगी हमको, 500, 600 व्यूज ऐसे करके धीरे धीरे व्यूज बढ़े, तो बहुत ज्यादा टाइम लगा कि व्यूअर्स जो हमें हम गेन कर पाए। लेकिन अभी कोई सेलिब्रिटी आता है, आज चैनल ओपन कर रहा है, 2-3 घंटे में उसका चैनल मोनेटाइज हो जा रहा है, बिकॉज वो डालते ही उनको जो है मिलियंस में व्यूज आ रहे हैं, डालते ही। तो उनकी वजह से जो है उनका काम तो उनका चल ही रहा है, हम लोगों का उनकी वजह से इफेक्ट हो गया है। तो लॉकडाउन में मेनली ये यूट्यूब हमारा एकमात्र, अभी फिलहाल जो भी हाउसवाइफ जो भी हम कर रहे हैं, एकमात्र जरिया था टू अर्न आर दिस थिंग, फाइनेंशियल स्टफ।
लेकिन सेलिब्रिटीज की वजह से जो तब कंटिन्यू हुआ था, अब एक बार जो यूट्यूब में घुस जाता है व्हेन दे नो कि अच्छा इसमें ऐसे करने से इतना जो है आप अर्निंग कर सकते हो, तो वो कभी छोड़ता नहीं है फिर यूट्यूब को, दे विल कंटिन्यू अलॉन्ग विद देयर रेगुलर वर्क. तो यस, अभी इट उसकी बिकम्स वजह अ से जो है हमारी लेजर टाइम ऑडियंस, एक्टिविटी. हाँ तो हमारी ऑडियंस उसकी वजह से कम हो गई है. तो अब वो ऑडियंस कम होने की वजह से हमारे व्यूअर्स व्यूज जो है बहुत कम हो गए, उसी दैट इज द ओनली रीजन. तो उसकी वजह से इनकम पे भी बहुत ज्यादा इफेक्ट हो रहा है. तो ये 2020 ने आगे वाली लाइफ को बहुत टफ कर दिया है फाइनेंशियली यस, यूट्यूब फॉर पे, श्योर. फॉर श्योर. यस, आई तो एम दैट इज द कंप्लीटली एग्री बिगेस्ट विद यू चैलेंज, मैम. या बिगेस्ट चैलेंज. पहले अगर मैं कोई वीडियो पोस्ट करती थी तो हर एक वीडियो पे मेरे मिनिमम 50,000, 30,000, 40,000, 50,000 आराम से व्यूज आए थे एवरी डे बेसिस पे. आज 10,000 क्रॉस होना मुश्किल हो गया व्यूज. कितना वेरिएशन है देखो, यस, 10,000 कहाँ पे है, 50,000 कहाँ पे है. तो उस पे हम कुछ कर नहीं सकते क्योंकि हर इतने सारे सेलिब्रिटी जो एक्ट्रेस है, सीरियल एक्टर्स है, सब कोई आ गए, सब लोग अपना रूटीन दिखा रहे हैं, सब लोग देख रहे हैं. तो नॉर्मल इंसान को कौन देखेगा? तो दिस हैपेंस, दिस इज द इसलिए रियल इश्यू. तो इसीलिए जो है एक सेकेंड, वन सेकेंड. या श्योर. तो इस वजह से जो है फाइनेंशियली जो है ये बहुत इफेक्ट कर गया है, एंड इसको रिकवर करना भी अभी मुश्किल है. तो दैट इज द बिगेस्ट ड्रॉबैक ऑफ दिस 2020. अगर आता नहीं तो सेलिब्रिटी आते ही नहीं यूट्यूब पे. जो अपने काम में थे वो अपने काम में रहते. तो दिस इज अफेक्टिंग अ लॉट. यस, एंड यू सेड इट वेरी राइट कि ये सारे हर्डल्स, ये चैलेंजेस आते ही हैं इवन न्यू यूट्यूबर्स को. आज भी अगर कोई चैनल खोलेगा उन्हें भी आएंगे सीवियर हार्डशिप्स. बट वही है कि दीज बिकम अ वेरी केक वॉक और वेरी इजी टास्क फॉर ऑल द सेलिब्रिटीज आउट देयर, यू नो, क्योंकि ऑब्वियसली दे हैव अ ह्यूज टारगेट ऑडियंस टू लुक अप टू. तो उनका वो बहुत टाइम भी नहीं लगता, कोई टाइमिंग कंस्ट्रेंट नहीं होता, बहुत इमीडिएट वो उन्हें रेस्पॉन्स मिल पाता है. बट इट इज फॉर नॉर्मल ह्यूमन बींग्स, इट इज अ बिग चैलेंज. और फिर या एक एंड अदर कंसिस्टेंसी थिंग इज मेंटेन दैट रखना, वो भी एक इश्यू है. या वी आर स्टार्टिंग अ यूट्यूब चैनल विद यू नो सो मेनी टेक्निकल इश्यूज बिकॉज वी डोंट नो एनीथिंग, बट दे आर ऑलरेडी इन द फील्ड ऑफ एक्टिंग. सो दे नो किससे एडिटिंग करवानी है, किससे शूट करवाना यस, है. दे आर जस्ट यू नो दे स्टैंडिंग एंड हैव देयर टॉकिंग. ओन पीआरस, और वही इवन यस यूट्यूब उनके या इंस्टाग्राम वही हैंडल करते हैं. वही हैंडल करते हैं. तो हम लोग को सब कुछ ए टू जेड हम लोग करते हैं, शूट भी हम ही करते हैं, कैमरा को सेट भी हम ही करते हैं, 10 बारी डायरेक्शंस भी, उसके सिनेमैटिक शॉट लेने के लिए भी इधर उधर से खिसकाते, सब कुछ हमें करना पड़ता है. बट व्हेन इट कम्स टू सेलिब्रिटी इट्स लाइक यू नो वेरी सॉफ्ट केक फॉर देम, कोई दिक्कत ही नहीं है. यस, सो ट्रू. एंड हियर सुमाया इज सेइंग कंटेंट इज इंपॉर्टेंट. यस, फॉर यस. श्योर, तो कंटेंट इज, देयर इज व्यूज की अ वजह से प्रॉपर हमको, सेइंग आल्सो, यस, दैट कंटेंट इज किंग बट कॉन्टेक्स्ट इज गॉड. यस कंटेंट इज किंग, इसलिए व्यूज के पीछे भागोगे तो ऐसी कोई पैंडेमिक आएगा तो आज कम आ सकते हैं व्यूज, कोई बात नहीं, लेकिन कल तो बढ़ेंगे. कंटेंट तो आपका वही रहने वाला है ना, क्योंकि सेलिब्रिटीज भी आजकल वीडियोस भी कैसे डाल रहे हैं, एकदम फालतू वीडियोस डाल रहे हैं. बिकॉज कहीं पे जाते हैं खड़े यूजलेस. खड़े खड़े, वो लोग 20 मिनट बात कर रहे हैं खड़े खड़े खड़े, मैंने नारियल पानी लिया है, अभी पिया है, अभी फेंक रही हूँ. दिस इज समथिंग व्हाट दे आर डूइंग. तो देख के हंसी आती है कि उनको अगर आप देखो मिलियन में व्यूज और ट्रेंडिंग पेज पे है उनके व्यूज, जो बट दे वीडियोस स्टिल है, गेट दैट अटेंशन. या दे आर गेटिंग अटेंशन. बट लोग भी मूर्ख नहीं है, देखेंगे 1 महीना, देखेंगे 1 साल, देखेंगे उसके बाद एक्चुअल कंटेंट पे ही आएंगे. तो हमको अपनी यस, क्वालिटी में वैल्यू में कहीं कम नहीं करना है. आज नहीं आएंगे तो कल तो आएंगे, बट बीच का ये जो गैप है वहां तो इफेक्ट होगा ही. यस. सो मैम, इफ यू टॉक अबाउट द करेंट डेट स्टैटिस्टिक्स, देन दिस इज द इशू, दिस इज द रूल डेट वी हैव टू गेट 4,000 आवर्स यस फॉर यूट्यूब टू गेट मोनेटाइज्ड. यस ओके, एंड द मिनिमम ऑफ दैट सब्सक्राइबर्स हाउ मच? 1,000 1,000 1,000 ओके, विद इन 1 ईयर. तो अगर आपके 1 ईयर में 1,000 नहीं होते हैं तो वो चैनल डिलीट हो जाएगा, देन यू हैव टू यू नो गेट स्टार्टेड विद समथिंग एल्स. 1,000 सब्सक्राइबर्स 1 ईयर क्राइटेरिया है, विद इन 1 ईयर दैट मतलब इज इट. फर्स्ट ईयर सपोज में जब अगर आपके आपने फोर थाउजेंड चैनल आवर्स स्टार्ट किया कंप्लीट हो उसी रहे में हो जाए. हाँ, अगर आपके 4,000 आवर्स कंप्लीट हो रहे हैं लेकिन सब्सक्राइबर्स आपके 1,000 1 ईयर में नहीं है, देन ऑल्सो द क्राइटेरिया इज नॉट गेटिंग फुलफिल्ड. तो बोथ हैज टू बी ऑन पार.
For sure. And ma'am, how what is your schedule like? How you maintain all your videos and all? What is your editing schedule and all? In Yes. a week, how many videos you are uploading? I upload every single day. Every Oh. single day. ऑल 365 डेज आप बोल सकते हैं, एवरी सिंगल डे जाता ही है. उसके अलावा आई पोस्ट टू वीडियोस ऑल्सो समटाइम्स इन अ डे, डिपेंड्स. सो आई हैव कैटेगराइज्ड माय चैनल इन टू पार्ट्स. मॉर्निंग टाइम में लाइक 9 to 10 के बीच में आई पोस्ट डेडिकेटेड वीडियोस, लेट इट बी इंफॉर्मेटिव हो गया या कोई पीआर हो गया, कोलैबोरेशन हो गया, तो मॉर्निंग के टाइम पे आई पोस्ट. इवनिंग के टाइम पे एट 9 to 10, मॉर्निंग 9 एंड इवनिंग 9 इज माई शेड्यूल टाइम ऑफ पोस्टिंग वीडियोस. तो रात के 9 से 10 के बीच में आई पोस्ट व्लॉग्स. तो आई हैव सेग्रीगेटेड लाइक दिस, क्योंकि लोग लोग क्या सोचते हैं कि अगर हम कोई वीडियो पोस्ट कर रहे हैं, अगर कोई डेडिकेटेड वीडियो है, कोई किसी आइटम के बारे में एक्सप्लेन कर रहे हैं, बेशक वो स्पॉन्सर्ड नहीं होता है, बट स्टिल पीपल थिंक दैट कि अगर ये 10 मिनट का वीडियो है या 5-6 मिनट का वीडियो है, छोटा वीडियो है, तो पक्का ये स्पॉन्सर्ड ही होगा. तो जो भी सोचो, आई हैव यू नो सेग्रीगेटेड इट. मॉर्निंग के टाइम पे आई पोस्ट ओनली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, इवनिंग के टाइम पे ब्लॉग्स. बिकॉज जब ब्लॉग्स पोस्ट नहीं करते तो लोग बोलते हैं आपको, हमको ब्लॉग्स ही पसंद है, आपके ब्लॉग्स ही देखने हैं. तो जैसे डेली रूटीन तो चल ही रहा है, तो आई शूट एंड पोस्ट दैट इन द इवनिंग, इवनिंग टाइम पे आई पोस्ट. तो दो मैंने इसको डिविजन कर दिया, सेग्रीगेट कर दिया. मॉर्निंग टाइम में आई पोस्ट स्पॉन्सर्ड हो गया या डेडिकेटेड वीडियोस हो गए, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हो गए वो, एंड इवनिंग टाइम पे आई पोस्ट ब्लॉग्स. एंड शूटिंग की बात करूँ तो शूटिंग तो पूरे दिन चलती रहती है. कभी कभी इसकी वजह से भी बहुत ज्यादा डिप्रेशन आ जाता है कि कभी कभी क्या होता है, कोई इंसिडेंट जो है हम शूट नहीं करते, सडनली निकल ओके जाता है, अरे ये शूट नहीं किया यार, ये तो बहुत अच्छा तो वो था, वो फील रिग्रेट हो आता जाता है एक बाद में. है, वो रिग्रेट आता है, अरे यार ब्लॉग में अगर ये वाला ट्रांजिशन रहता, ये वाला शूट कर लेते तो कितना अच्छा होता. तो कभी कभी लगता है यार ये इतना ज्यादा नहीं हो रहा है कि कुछ ज्यादा ही हम लोग उसके बारे में सोच रहे हैं. तो इस चीज में भी मैं अपने हस्बैंड से डिस्कस करती हूँ, यार व्यूज भी कम हो रहे हैं, दिल नहीं कर रहा है कभी कभी, लेकिन लोगों को यही चाहिए. तो मेरे हस्बैंड तब मुझे मोटिवेट करते हैं कि हमेशा स्पेशल के बारे में मत सोचो, तुम जो है उसको शूट करते रहो, रिग्रेट मत करो, क्योंकि स्पेशल ही सोचते रहोगे तो स्पेशल ढूंढते ढूंढते तो एक्चुअल भी नहीं रहेगा. तो यस इसलिए जो भी मिलता है बिना प्रेशर के साथ आप कैमरा रखो, शूट करो बिंदास तरीके से. तो जो ब्लॉगिंग है वो तो पूरा 24 घंटे चलती रहती है दिन रात. जो डेडिकेटेड वीडियोस है उसके लिए जैसे जो भी ब्रांड कोलाबरेशन अगर होती है कोई, तो दे गिव अस 10 डेज का टाइम. अगर एक प्रोडक्ट किसी को भी गुड्स और सर्विसेज वॉट एवर वी नीड टू प्रमोट, तो विद इन 10 डेज और 1 वीक आई डिलीवर टू देम पहले से शूट करके. तो यही वाला जो अभी ये जो टाइम है 1 बजे से लेके 5 बजे तक जो है मेरा डेडिकेटेड वीडियोज जो है मैं शूट करती हूँ, क्योंकि इस टाइम पे जो है ओके बच्चे खाना वाना खा के थोड़ा नीचे खेलने या ऊपर सोने ही चल जाते, तो वो डेडिकेटेड वीडियो के लिए शांति चाहिए. ब्लॉग में तो कैसे भी चलता है लेकिन उसके लिए थोड़ी शांति चाहिए. तो दिस इज द टाइम व्हेन आई शूट माय वीडियोस स्पेसिफिक वाले. एंड ब्लॉगिंग तो पूरे दिन चलती रहती है, एंड एडिटिंग आई डू एट 6 से 8 के बीच में आई डू एडिटिंग. ओके एंड बट यू देन सेड इट वेरी एक दिन राइट. पहले या 1 दिन पहले आई शेड्यूल माई वीडियोज वट एवर आर देयर. सो जैसे आज सुबह भी मैंने 9 बजे 9:30 बजे एक पोस्ट किया था, तो वो शेड्यूल मैं रात को ही एडिट करके मैं शेड्यूल कर देती हूँ मॉर्निंग टाइम पे, बिकॉज उनके भी डेडलाइंस होते हैं जैसे ब्रांड्स के. तो दैट वे आई अभी इतने साल से करे, तो एक अगर नहीं करते तो लगता है भाई खाली हो गया है कुछ, इसलिए दिस हैज कभी बिकम द कभी पार्ट ऑफ डिप्रेशन योर आता सिस्टम. है. हाँ एंड इट इज अ जॉब. आप कहीं सॉफ्टवेयर कंपनी में जाते हैं एंड आई फील दिस इज बेटर देन एनी सॉफ्टवेयर का जॉब. बिकॉज उस टाइम पे अगर मेरी शिफ्ट जो है 9 बजे स्टार्ट होती थी, तो घर पे कैब जो है 7:30 को आ जाती थी. 7:30 से पहले 6:30 को आपने उठना है, रेडी होना है, भागना है, फिर वहां जाने के बाद लॉगिन करना है, बीच में कोई बीच में 15-20 मिनट का ब्रेक, लंच ब्रेक हो गया, टी ब्रेक हो गया, फिर वहां 6:30 बजे हमारा ऑफिस खत्म होता था, घर आते आते 9:30 बज जाते थे, क्योंकि इतना ट्रैफिक होता था गचीबौली से लेके हमको जो घर पहुंचने तक इतना टाइम लगता था कि जितनी ड्यूटी है उससे ज्यादा 6 घंटे तो जर्नी में ही चले जाते थे, ऐसा लगता था. सो यहाँ पे क्या है, यू आर द ओन बॉस, यू नो कोई प्रेशर नहीं है, आपको मालूम है यू कैन आपके वर्क पास वेरी अच्छा खासा टाइम, कन्वीनियंटली एंड विद ग्रेट कन्वीनियंट है. ईज फ्रॉम योर होम. हाँ कोई आपके बॉसिज नहीं है, यू आर योर ओन बॉस, तो कोई दिक्कत नहीं है. आई फील कि अभी उससे ज्यादा पैसे तो आप इधर ही कमा रहे. और दोनों चीजें मिल गई हैं, योर पैशन एंड योर प्रोफेशन. यस
So I feel ki the day I started YouTube in whatever situation, that was the best decision I ever made. And I lost all my hopes ki ab main yahan pe hoon, yahan pe koi MNCs nahi hai, karna क्या है. And यस मैं भगवान से उस टाइम पे प्रे भी करती रहती थी कि कोई राह दिखाओ. एंड भगवान सुनता जरूर है बोलते हैं ना, तो बढ़िया सुना. एंड यस आज एंड नाउ यू आर एबल टू एवरीबडी, गिव फैमिली टाइम आल्सो. यस, फैमिली टाइम ऑल्सो. अभी जैसे जॉब करने जाते हो, आपके बच्चों को आप खाना नहीं खिला पाते हो, घर में बना के रख के चल जाओगे, इतने छोटे छोटे हैं अभी, खाना तक नहीं आता है उनको. बट मजबूरी हो जाएगी तब तो कि वो कैसे ना कैसे खाएं. जब अपने आप से खाएंगे, उनको खाना आता नहीं, इतना खाएंगे फेंकेंगे, तो दैट इज डिफरेंट. नाउ आई एम टेकिंग केयर ऑफ माई फैमिली एकदम अच्छे से, एंड आई एम डूइंग माई जॉब, एंड हर एक की आंखों में एक रेस्पेक्ट है. एंड बीइंग इंडिपेंडेंट जो है, आप ऑटोमेटिक सामने वाले के लिए, सामने वाले की नजरों में ना आपके लिए रेस्पेक्ट आ जाती है. आप बोलो नहीं बोलो, समझ में, आपको समझ में आएगा काफी है खाली. नहीं, आई कैन ट्रूली अंडरस्टैंड. यू नो कि देर आर एन नंबर ऑफ चैलेंजेस डेट यू नीड टू फेस. आप कोई भी वेंचर हो, कोई भी आप एक अच्छी स्टार्ट करो न्यू, तो हर चीज में देर इज ओन स्ट्रगल. यस सो डू यू थिंक दैट इट वॉज योर टर्निंग पॉइंट इन योर लाइफ वेन यू यस स्टार्टेड एब्सोल्युटली. यूट्यूबिंग? इट वाज एंड इट इज स्टिल अ ग्रेट टर्निंग पॉइंट ऑफ माय लाइफ, बिकॉज देर आर सो मेनी थिंग्स टू एक्सप्लोर. आपको कुछ चीजों के बारे में पता नहीं. अभी मेरे को पता भी नहीं था कि भाई यूट्यूब में ऐसा कोलैबोरेशन वाला या स्पॉन्सरशिप वाला कुछ होता है, क्या है, कुछ नहीं मालूम था. तो जैसे जैसे जर्नी आगे बढ़ती रही, तो अच्छा ऐसा ऐसा, मतलब आप खुद ही सरप्राइज होते रहते हो एंड खुशी में बनाते होते हो आप वीडियो. तो इट इज अ ग्रेट टर्निंग पॉइंट. Yes, that's very good to hear, ma'am. And you have also labeled as that Mrs. Talented in यस that style V. So kindly यस share your experiences. यस. तो आई हैव पार्टिसिपेटेड इन दिस पेजिंग, जिसमें यू नो ऑल ओवर, इट वाज ऑल ओवर इंडिया. तो वहां पे टोटल 175 मेंबर्स में, तो में से जोन वाइज में मुझे आई गॉट मिसेस टैलेंटेड हैदराबाद. तो दैट वाज अ जर्नी. मतलब दूर से जब तक देखते हैं ना, तो लगता है भाई क्या हम वो कर सकते हैं. बहुत, आप अगर टीवी में देखोगे मिसेस इंडिया मिस यूनिवर्स के जो चलते हैं, इट लुक्स सो पॉश. आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो कि नहीं, आपको बहुत मतलब कंफ्यूजन सा होता है. बट आई वाज लाइक कि नहीं, करना चाहिए. अभी आफ्टर डिलीवरी एंड अबॉर्शंस, यू नो हार्मोनल चेंजेस की वजह से आपका वेट गेन हो जाता है. सो पोस्ट जब वेट गेन हो प्रेगनेंसी. जाता है, यस, दिस इज ऑल्सो क्वेश्चन कि यू नो डज साइज मैटर्स इन दोज पेजेंट्स. बट आई वॉन्टेड टू प्रूव नो टैलेंट मैटर्स. मैंने पार्टिसिपेट करना है एंड कुछ ना कुछ तो मैंने पक्का लेके आना है, बिकॉज मेरे को यस अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है. तो पहले ऑडिशन हुआ, उसमें कुछ राउंड्स थे, 5-6 राउंड्स होते हैं. उसमें दे आस्क क्वेश्चंस, जैसे अभी आप पूछ रहे वैसे उनके 100 सवाल रहते थे. तो वो सबको क्लियर करके फाइनली फिनाले में गए. एंड फिनाले में ऑल्सो वी हैड वॉक्स एंड ऑल, एंड बीच में ग्रूमिंग सेशंस भी काफी होते थे. When they used to call us कि वॉक कैसे करना है, रैंप वॉक कैसे करना है, ऑल दोस्त. तो वो एक मेनली ये था कि मुझे एक कुछ डिफरेंट एक्सप्लोर करना था लाइफ में. शादी के बाद मुझे लगा कि भाई घर घर में ही रह गए, कुछ तो एक्सप्लोर करना है. तो इट वॉज अ यू नो कम्प्लीटली वेरी डिफरेंट, डिफरेंट जो मैंने कभी एक्सपीरियंस. ट्राई, यस डिफरेंट एक्सपीरियंस. तो मुझे लगा कि जब ये अपॉर्चुनिटी दी गई है हाउस वाइफ के लिए, कुछ सोच समझ के निकाली होगी ना, वरना तो मिसेस के लिए होता ही नहीं, ओनली मिस के लिए होता. तो ये है, तो इसमें कुछ प्रूफ करके देखते हैं. एंड हार या जीत डजंट मैटर, यस सो पार्टिसिपेशन इज व्हाट पार्टिसिपेशन रिक्वायर्ड. मैटर्स. पार्टिसिपेशन इज रिक्वायर्ड कि आपको पता तो लगे बाहर दुनिया में कैसे लोग हैं, क्या चल रहा है. आप जब 4 लोगों को मिलोगे तब आपको पता लगेगा. तो आई पार्टिसिपेटेड एंड हस्बैंड का भी पूरा इसमें सपोर्ट था, बोला हाँ करो करो. तो दैट्स हाउ इट वेंट. एंड इट्स अ ग्रेट एक्सपीरियंस, बिकॉज इतने लोगों में, ऐसा नहीं है ना कि एक सिटी है, पूरा ऑल ओवर इंडिया है. हिंदी, हिंदू, मुस्लिम, पंजाबी, सब लोग वहां पे हैं. एंड आप अपने आप को बेस्ट कैसे प्रूव कर सकते हो? आप इतनी कोशिश करते हो अपने अंदर से. सोचो आप साउथ इंडिया में यस आने के बाद जो है, थोड़ा वहाँ, यहाँ का जो कल्चर होता है थोड़ा कंजर्वेटिव रहता है. वहाँ नॉर्थ में थोड़ा थोड़ा, क्योंकि मैं दोनों जगह रही हुई हूँ. मैंने दिल्ली में, मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में अपना ग्रेजुएशन किया है. तो लोगों का जो थिंकिंग प्रोसेस है या जो पहनावा भी बोल सकते हैं, बहुत डिफरेंट है. यहाँ पहनते यहाँ पे भी लोग है, लेकिन लोगों की सोच पीछे से वो जो बोलते हैं ना बैक बाइटिंग वाली चलती रहती है, लेकिन वहां पे नहीं है. तो उस पूरे इसमें जो है, अपने आप को प्रूफ करना
लिए आप बहुत सोचते हो, आपका जो दिमाग है ना बहुत सोचता रहता है। अच्छा ऐसा आंसर देंगे तो क्या सामने वाला इंप्रेस होगा क्या? उस वाले ने, उस बंदी ने कैसे, अभी जो जाके आई उसने क्या आंसर दिया होगा? तो आप अपने अंदर ही इतने सारे क्वेश्चंस उगा लेते हो कि आप फाइनली जो है एक आपका फंक्शनिंग ब्रेन का बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो आपको बाकी लाइफ के एक्सपीरियंस में बहुत काम आ जाता है। यस, बट आई एम ग्लैड दैट यू एक्सप्लोर समथिंग डिफरेंट. एंड सो यू हैव अपलोडेड एनी काइंड ऑफ वीडियोज ऑन दिस? यस पूरा पूरा जर्नी है, ऑल द जर्नी व्हेन आई वेंट टू दैट पेजेंट, ऑडिशन से लेके कंप्लीटली एवरीथिंग इज देयर, एंड पीपल गॉट मोटिवेटेड कि हम भी ऐसा कर सकते हैं, एंड यू हैव प्रूव्ड इट। तो द पॉइंट ऑफ पोस्टिंग दैट वीडियो, अगर मेरे को पार्टिसिपेट करना था मैं खुद एक्सप्लोर करके आ जाती, वीडियो नहीं निकालती, बट द पॉइंट वॉज कि अगर मैं कुछ कर रही हूँ, आई वॉन्ट टू मोटिवेट पीपल। लोग बोलते थे हमारा, हम ऐसे हैं, हमारी फैमिली की ऐसे परिस्थिति है, मेरे को तो मन कर रहा है, बट आई ब्रोक ऑल दैट, एंड आफ्टर दैट मेनी पीपल पार्टिसिपेटेड इन डिफरेंट पेजेंट, दे कॉमेंटेड मी ऑन इंस्टाग्राम एंड कॉमेंट सेक्शन ऑफ यूट्यूब ऑल्सो। तो कॉन्फिडेंस लेके आना सामने वाले में ना। अभी हम बहुत सारी मोटिवेशन क्लासेस सुनते हैं, बहुत सारे स्पीकर्स को सुनते हैं, क्यों सुनते हैं कि उनकी वजह से रोज एक अच्छा, बोलते हैं ना सुबह सुबह उठ के एक अच्छा सा कोट सुन लो कि पूरा दिन अच्छा रहेगा। तो ऑल दोज आर मोटिवेशन थिंग ओनली। तो जब आपको चार लोग देख रहे हैं, आप उनको इस तरह से मोटिवेट कर पाओ तो बस काफी है। यस. और ये एक मिथ भी है लोगों में कि मोटिवेशन इज टेम्पोरेरी. यू नो, कुछ लोग वो सोचते हैं कि हम चलो अभी देख लेंगे 5-10 मिनट, बट उसके बाद वो एक फ्लू अवे. कुछ इस टाइप के लोग भी हैं इस मेंटेलिटी के, बट आई थिंक कि वो आपका एक चार्ज अप हो जाता है उस टाइम. आप बूस्ट अप हो जाते हो कुछ करने के लिए, एंड दिस हेल्प्स, दिस ट्रूली हेल्प्स. यस ट्रू। यस, एंड सो यू मस्ट हैव मेड न्यू फ्रेंड्स आल्सो मैम देयर. यस अभी भी उनसे बातचीत होती रहती है। तो हर चीज में, मतलब आप जब कुछ नया ट्राई करते हो ना, तो वो एक यादगार तो रह ही जाता है, उससे वो लाइफ टाइम के लिए भी कंटिन्यू हो जाता है। अभी वहां पे जो फ्रेंड्स बने हैं डिफरेंट, कोई कोई वहां पे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, कोई कोई थे जो बहुत बड़ी बड़ी ऑलरेडी पोस्ट पे हैं, आर्किटेक्चर्स है बहुत ज्यादा है, बट स्टिल दे वॉन्टेड टू एक्सपीरियंस दिस, बिकॉज दिस इज कम्प्लीटली अ डिफरेंट थिंग देन द रेगुलर जॉब और एनीथिंग ना। तो आपको इतने तरह के लोग मिलते हैं, तो इट्स अ ग्रेट एक्सपीरियंस। तो अभी भी उनसे बात होती रहती है सारे फ्रेंड्स लोगों से, कुछ लोग की उस टाइम पे, क्योंकि ये दोनों के लिए था, मिस एंड मिसेस दोनों के लिए था, अलग अलग था, ओके. तो कुछ लोग की शादियां नहीं हुई है, उन्होंने शादियों पे भी बुलाया था, वो अलग बात है, तब हम बिजी थे जा नहीं पाए। तो दैट्स थिंग। यस, बट आई मस्ट से दैट यू एक्सप्लोर्ड आल्सो, यू लर्नड आल्सो, यू एक्सपीरियंस्ड आल्सो, एंड यू वॉन आल्सो फाइनली. यस यस, सो मैम, हाउ मेनी डेज यू स्टेड देयर? इट वॉज फॉर लाइक द कंप्लीट प्रोसेस टू अप्रोक्सीमेटली 6 months फ्रॉम द डे ऑडिशन स्टार्टेड। वंस द ऑडिशन इज डन, देन दे यूज टू टेक लिटिल टाइम टू अनाउंस द रिजल्ट्स कि कौन कौन सेलेक्ट हुआ है, उसमें 1 महीने लगा। उसके बाद आफ्टर सेलेक्शन हर 1 महीने जो है उनके ग्रूमिंग क्लासेस होते थे, दे यूज टू कॉल अस एंड डिफरेंट, जैसे डांस हो गया, डांस करवाते थे, फिर क्या बोलते वॉक कराते थे। तो हर एक का अलग अलग ये सेशन होते थे। जुलाई में स्टार्ट हुआ था, जुलाई में नहीं, मार्च के अप्रैल में स्टार्ट हुआ था, फिनाले इसका अक्टूबर में हुआ था। ओके. एंड तो बीच बीच इन में वी दिस यूज टू टाइप ऑफ गो। कॉन्टेस्ट यू आर टेस्टेड एज अ होल, यू नो, योर फिजिकली ऑल्सो, इमोशनली यस ऑल्सो, योर यस स्टेबिलिटी, एवरीथिंग, जो इनर एवरीथिंग। क्वालिटीज. एंड यस, बट उसमें वंस मिस अगेन एंड मेनी मिसेस भी, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू फॉर दैट ऑल्सो. थैंक यू सो मच। मेनी सेलिब्रिटीज यूज टू कम टू ट्रेन वॉक्स एंड ऑल, अच्छे अच्छे लोग आते थे, एंड इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस। यस, वहां प्रोफेशनल ग्रूमिंग भी होती है. जी। एंड यस, बहुत लोग को मेकअप नहीं आता, तो वहां पे मेकअप भी, ग्रूमिंग क्लासेस में मेकअप भी एक था, दे यूज टू ट्रेन अस कि मेकअप कैसे करना है थोड़ा बहुत। ओके, दैट्स वेरी गुड टू हियर. एंड मैम, नाउ ऑल्सो लेट्स टॉक अबाउट दैट, हाउ शुड वी कम अप विद द टाइटल्स ऑफ यूट्यूब चैनल्स. यू नो कि कुछ लोग इनिशियल डेज में इस डायलेमा में होते हैं कि हम किस टाइप का टाइटल रखें, क्योंकि इट इज लाइक कि जैसे बुक के लिए कवर पेज इम्पोर्टेंट है, वैसे ही यहाँ टाइटल मैटर्स. तो हाउ डिड यू यस कम अप विद दिस टाइटल, स्टाइल विद पैशन? स्टाइल विद पैशन। मेरा बच्चा यहाँ पे आ गया है देखने के लिए, ये इज माय श्योर. लिटिल वन हाय, व्हाट इज हिज नेम? अभिषेक।
ओके हाय एंड ही इज अभिषेक, आदित्य, ही इज आदित्य. हाय आदित्य, यू मस्ट बी प्राउड चिल्ड्रन यस. दैट शी इज योर मॉम. सो आई हैव सेंट देम डाउन टू प्ले, बाद में आना करके. खेल रहे थे नीचे, अभी फिर ओके टॉयस लेने के लिए आए हैं. सो टाइटल की जहां तक बात आती है, इट्स इम्पोर्टेंट. लेकिन टाइटल से पहले आपको कंटेंट, आप क्या पोस्ट कर रहे हो, मेरे हिसाब से कंटेंट सोचना चाहिए. आपके कंटेंट से के हिसाब से आपका टाइटल ऑटोमेटिक आपको समझ में आता है. तो जब मैंने, व्हेन आई स्टार्टेड माय यूट्यूब चैनल, उससे पहले मैंने सोचा कि मैं क्या पोस्ट करूंगी. तो जो भी मैं काम करती हूँ, आई थॉट कि एक पैशन है उसमें. तो फिर हम लोग ने बैठ के बहुत सोचा. पहले मेरे हस्बैंड ने बोला फैशन कुछ बोला, मैंने बोला फैशन नहीं, स्टाइल विद पैशन रखते हैं. तो दोनों ने बैठ के सोचा, देन वी डिसाइडेड स्टाइल विद पैशन मीन्स व्हाट एवर वी डू इट हैज अ स्टाइल विद इट्स पैशन. सो वो सोच के वी डिसाइडेड स्टाइल विद पैशन. यस, बट थैंक यू सो मच फॉर दिस फ्रूटफुल एडवाइस कि योर कंटेंट मैटर्स फर्स्ट, यू नो, ऑन द प्राइमरी बेसिस योर कंटेंट इज द रियल किंग, एंड आफ्टरवर्ड्स फिर आप अच्छे से अपने टाइटल से रिलेट भी कर पाओगे जो आपका जी. टाइटल होगा. आज यस बहुत सारे लोग जो है ओनली अपना नाम रख देते हैं जैसे, लेकिन नाम जो है सर्च में नहीं आता है. अगर कोई बंदा कुछ सर्च कर रहा है, मान लीजिए किसी चीज के बारे में, तो अगर वो नाम, वो SEO वर्ड जो बोलते हैं, अगर टाइटल में है, तो सबसे पहले अगर आपका नया चैनल भी ऊपर ही आएगा, लेकिन वो नाम नहीं आएगा ना. तो बहुत सारे लोग नाम रखते हैं, सेलिब्रिटीज नाम से शुरू कर देते हैं, बिकॉज उनका नाम ही एक SEO वर्ड हो चुका है. तो दे कैन स्टार्ट, बट रेगुलरली जैसे जनरल पेपर जो भी शुरू करते हैं, अगर आपका कंटेंट, मान लीजिए होम ऑर्गेनाइजिंग है, होम ऑर्गेनाइजिंग विद स्वाति कर सकते हो आप. अगर आपका कंटेंट कुकिंग है, कुक विद स्वाति कर सकते हो आप. मतलब उसके आपका साथ आप अपना कंटेंट नेम जो डाल है, दो. हाँ, नेम डालना और नहीं डालना अलग बात है, लेकिन कंटेंट और आपका जो चैनल का नाम है मैच होना चाहिए. तो दैट्स हाउ यू कैन डिसाइड योर टाइटल्स. यस, एंड व्हेन मेनी पीपल हैव जॉइंड हियर, सिरी इज सेइंग हेलो मैम, आई लर्न्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम योर वीडियोस. एंड सबा इज थैंक यू. सेइंग थैंक यस, आई एम एडिक्टेड टू योर व्लॉग्स, योर फैमिली, विलेज लाइफ, एवरीथिंग. यू, थैंक यू सो मच. यस, एंड सुमाया इज सेइंग दैट रियलिटी इज व्हाट वी लाइक टू वॉच. यस, यू नो दैट्स व्हाई एक यूट्यूबर के लिए दैट बिकम्स मोर चैलेंजिंग यस. कि जहां भी ह्यूमन लोग इन्वॉल्व है, एंड यू नो ह्यूमंस आर फिकल माइंडेड, दे हैव वन ओपिनियन एट वन पॉइंट ऑफ टाइम एंड अदर वी चेंज. दैट्स ह्यूमन साइकोलॉजी, ह्यूमन नेचर, सो दिस हैपेंस. बट रियलिटी इज ऑब्वियसली. अच्छा मैम, आई वुड लाइक टू नो दैट हुम यू फॉलो, व्हिच यूट्यूबर यू आई फॉलो, फॉलो. एनी पर्टिकुलर सी, फेवरेट्स? फॉलोइंग, देर आर टू वेज ऑफ फॉलोइंग हियर. इनिशियली आई यूज टू फॉलो व्हेन आई वांटेड टू लर्न फ्यू पीपल. तो कुछ चैनल्स ऐसे थे कि अगर इफ आई एम पोस्टिंग सम इम्पोर्टेंट वीडियोस, तो आई यूज टू सब्सक्राइब और फॉलो ऑल दोस चैनल्स हु पोस्ट यू नो यूजफुल वीडियोस, सो दैट यू नो ओके इफ आई नो एनीथिंग आउट ऑफ दोस, आई कैन मेक अ वीडियो आउट ऑफ इट. नाउ बिकॉज इट्स बीन अ जर्नी ऑफ 3 ईयर्स, 17 से अभी 21 आ चुका है. तो नाउ इट्स लाइक कि एवरी डे यू आर पोस्टिंग, तो एवरी डे न्यू आइडिया लाना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है. तो अब तो आदत पड़ चुकी है, एंड वी नो एवरीथिंग. अब तो पूरा मालूम है कि क्या करना है. तो एवरी डे बेसिस पे वी पोस्ट. नाउ वी हैव फॉलोड आर कॉम्पिटिटर्स, वॉट आर कॉम्पिटिटर्स आर डूइंग, सो दैट इफ देर इज एनीथिंग वी कुड यू नो कॉम्पीट देम. तो यस, इनिशियली व्हेन यू स्टार्ट योर चैनल, एट दैट टाइम यू शुड फॉलो चैनल्स विच कुड इंस्पायर यू टू पोस्ट डिफरेंट कंटेंट, सो दैट यू कैन गेट आइडियाज. बट जब आप 1 साल 2 साल हो जाता है, अब आपको आइडियाज की जरूरत नहीं है, जब आपको आदत ही पड़ गई है, देन यू यस, नीड टू हिट द कॉम्पिटिशन. तब आपके कॉम्पिटिटर्स क्या पोस्ट कर रहे हैं और उनसे बढ़कर आपको क्या पोस्ट करना है. सो दिस इज द वे. सो हियर हुम वी आर फॉलोइंग, कौन हमारा मोटिवेशन है, वो तो पॉइंट स्टार्टिंग में रहता था, अब तो कहीं चला गया है. तो ये दो चीज से अगर आप फॉलो करोगे, रादर देन आस्किंग अ फेमस यूट्यूबर दी हम कंटेंट क्या पोस्ट करें, आप फॉलो करो जिनके अच्छे अच्छे कंटेंट है उन कंटेंट में. क्योंकि आप जब 10 चीजें देखोगे, दो आइडियाज तो आएंगे ना आपको. तो वेरी ट्रू, दैट्स, एंड आई या थिंक यूट्यूब कैन एक्ट एज अ सेल्फ हेल्प गाइड टू यू. यस, बिफोर एब्सोल्युटली स्टार्टिंग यूट्यूब यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम यूट्यूब. यस. सो यू मस्ट फॉलो चैनल्स विच कुड इंस्पायर यू. अगर आप किसी से इंस्पायर हो रहे हो उस टाइप के, नॉट ओनली दैट चैनल,
Suppose if you are interested in cooking, but every day on every day basis what do we cook? दाल चावल एक फ्राई या रोटी ये बना देते, लेकिन एवरी डे हम लोग कोई रेसिपीज तो नहीं बनाते ना, ढूंढ ढूंढ के नहीं बनाते. बट इफ यू आर ओपनिंग अ कुकिंग चैनल यू नीड टू लर्न मेनी रेसिपीज. सो एट दैट टाइम इफ यस यू फॉलो कोई 10 या 15 अगर आप कुकिंग चैनल अपलोड फॉलो कर लेते हो, तो वो अगर कुछ ना कुछ पोस्ट कर रहे हैं तो वही आप चीज सीख के अपने स्टाइल में डाल सकते हो. गुलाब जामुन हर कोई बनाता है, लेकिन हर किसी के कुछ इंटेंशन नहीं डिफरेंट आते टच ना. दे दो आप. डिफरेंट टच दे दो, तो दैट्स हाउ यू शुड डू. क्योंकि हर कोई अपने घर में हर रोज बिरयानी नहीं बनाता, हर कोई मतलब मिठाइयाँ काजू मिठाई नहीं बनाता. रेगुलर डेज में जो अपनी नॉर्मल लाइफ रहती है, एक दाल रहता है, एक चावल, एक रोटी, यही रहता है. लेकिन आपको उसमें तड़का लगाना है तो नए चैनल को फॉलो करोगे तो आपको आइडिया मिलेगा कि क्या करना है. यस एंड देयर इज प्लेजर इन सिंपलिस्टिक थिंग्स आल्सो. यस बट आई एम हैप्पी डेट यू आर मेकिंग डेट एंड यू आर मेंटेनिंग डेट. यू आर मेकिंग इट रियल. यू आर जेन्यून कॉन्टेंट यू आर अपलोडिंग. यस थैंक यू. यस एंड मैम नाउ आई वुड लव टू नो योर यू आर अ आर यू अ आर्डेंट फूडी और अ ट्रेवल एंथुसियास्ट. आई लाइक ट्रैवलिंग, आई एम नॉट दैट फूडी. लाइक कुछ भी दे दो खा लेते हैं. आई एम नॉट वेरी स्पेसिफिक कि यही खाना है यही होना चाहिए. आई लव टू ट्रैवल. एंड शादी से पहले आई ट्रेवल्ड अ लॉट, शादी के बाद ही आई डिड नॉट ट्रेवल मच. बिकॉज द स्टार्टिंग ड्यूरेशन मेरा, जैसे प्रेगनेंसी, जैसे मैंने बताया ना, स्टार्टिंग के 6 7 साल तो इसी में चले गए. तो अभी वी हैव स्टार्टेड ट्रेवलिंग अगेन फ्रॉम पास्ट, मतलब पैंडेमिक खत्म होने के बाद में. उससे पहले थोड़ा थोड़ा भी ट्रेवल्ड, बिकॉज बच्चे भी छोटे हैं तो इट्स डिफिकल्ट टू कैरी देम अलोंग. तो नाउ आई लाइक ट्रेवलिंग, आई एम नॉट दैट फूडी. ओके So एंड एनी I have फेवरेट hosted many डेस्टिनेशन different इन इंडिया. favorite destination would be wanted to go to Ladakh and Maldives. ओके इवन लद्दाख इज ऑन माई बकेट लिस्ट. बट इवन समटाइम्स पेरेंट्स डोंट परमिट मी एंड माई ब्रदर आर हैविंग दैट आइडिया दैट वी विल गो समडे. बट यू नो दैट इज क्वाइट रिस्की समहाउ. टू सम एक्सटेंट इट इज कंसिडर्ड एज रिस्की. सो इवन आई हैव ऑल्सो नॉट बीन वेंट देयर. बट इन फ्यूचर वी हैव या दैट प्लान. इन फ्यूचर डेफिनेटली मालदीव्स एंड लद्दाख आई विश टू. यस Okay, and ma'am, this was wonderful talk with you. Now I have a few fun-filled rapid fire for you. So would you like to ओके go ahead? डेफिनेटली. Okay. So first one is an application that you don't like but use anyways. Any particular app that you don't like but use? Don't like but use Google Pay when we want to, when we Okay. have to pay. Then only you have to open it. Yes, receive करने के लिए तो अच्छा लगता है, pay करने के लिए थोड़ा difficult लगता And this also got updated. You know, earlier it was Tez app. The name got updated. What is it? Tez, TEZ. Yeah, Earlier it was exactly. Tez. Yes. Yes, So yes, yes. with this we can learn ki update matters a lot Update in life. Okay, matters next one. Your most appealing feature, a lot. any personal quality or physical attribute? The way I express things or explain, that is the most appealing one. If somebody asks any doubt to me, let it be a kid or anyone, I explain them वेरी यू नो ब्यूटिफुली, कि वो हमेशा कोई डाउट होगा तो आके मुझसे ही पूछेगा, लेट इट बी इन एनी कैटेगरी. सो द वे आई एक्सप्लेन थिंग्स, दैट इज द एक्स फैक्टर बोल सकते हो आप. एंड दैट्स व्हाई माई वीडियोज आर रनिंग, बिकॉज पीपल लाइक माई एक्सप्लेनेशन और द वे आई यू नो डिलीवर थिंग्स. Yes, you are quite able and up to the mark to make people understand. यस Okay, next one. One event or thing from your life that you want to delete. Any negative Delete. event? As such, there is nothing which I could delete. क्योंकि इतना वो भी चीजें कुछ सिखाती हैं. फेलर्स हाँ से सिखाती है, भी हम कुछ इतना सीखते हैं. ड्रास्टिक तो हुआ नहीं कि डिलीट. हाँ वो जो एबॉर्शन वाला स्टफ था, आई डिड नॉट वॉन्ट दोज टू हैपन, बट फिर भी हो गया. तो दैट इज द थिंग, अगर नहीं हुआ होता तो अच्छा हुआ होता. That was सो दैट इज uninvited. या सो दैट इज वन वन और टू टाइम्स इट हैपेंड. दैट वन आई वॉन्ट टू इरेज फ्रॉम लाइफ. Okay. Next one, dog person or cat person? डॉग
मैं हमारे पास था भी, बड़े प्यार से लैब्राडोर था, बड़े प्यार से पाला 7 इयर्स के बाद, थोड़ा उनको इतनी गर्मी सहन नहीं होती, तो गर्मी की वजह से वो मर गया था, तो बहुत दुख हुआ था उस टाइम पे। उसके बाद से आई लव डॉग्स बट स्टिल मैंने दोबारा खरीदा नहीं दूसरा डॉग, बिकॉज सो आर यू अटैचमेंट बहुत एनिमल ज्यादा हो लवर? जाता है। यस कम अगेन। आर यू एनिमल लवर? यस यस आई एम, बट ओके नाउ यू नो माई किड्स आस्क फॉर डॉग्स एंड ऑल, बट आई से कि अभी बच्चे छोटे हैं एंड वी स्टे इन अपार्टमेंट, एंड अपार्टमेंट में इतनी जगह नहीं होती है कि आप डॉग्स को इधर उधर छोड़ पाओ, घूमना फिरना मुश्किल हो जाता है थोड़ा, एंड ये दोनों को संभालना ही मुश्किल हो रहा है, इतना बिजी शेड्यूल है, अभी डॉग को थोड़ा मुश्किल हो जाएगा करके, थोड़े बड़े हो जाएं जब यही खुद संभाल पाए तब इनके हाथों छोड़ देंगे करके अभी नहीं लिया। ओके नेक्स्ट वन, योर एनी निकनेम? नो ओनली स्वाति। ओके मॉर्निंग पर्सन और नाइट आउल? नाइट आउट, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू गेट अप इन द मॉर्निंग, बट स्टिल आई गेट अप, पर बहुत भारी लगता है उठने के लिए, क्योंकि 6 बजे तो उठ जाते हैं, अभी पैंडेमिक की वजह से इट्स लिटिल लीनियंट, बिकॉज सुबह सुबह बॉक्स बना के बच्चों को नहीं देना पड़ रहा है स्कूल जाने के लिए, अदरवाइज 7 बजे वो चल जाते हैं, तो 5:30 6 बजे उठना पड़ता है, तब तो इट वॉज फोर्सफुल, बट मोस्ट ऑफ माई वर्क आई डू इन नाइट्स ओनली, रात को शांति में रोज मेरे को 1 बज जाता है, 1:30 बज जाता है, आई डू एडिटिंग एंड ऑल दोस थिंग्स, तो नाइट में आई फाइंड इट मोर पीसफुल, उसकी वजह से एंड यू आर हैविंग मल्टीपल नाइट। टास्क टू डू, योर शेड्यूल मस्ट बी वेरी हेवायर एंड ओवर पैक्ड. यू आर अ यस हाउसवाइफ यस ऑल्सो, प्राउड होम मेकर ऑल्सो, एंड यू आर मैनेजिंग दीज थिंग्स ऑल्सो. यस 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 एंड इवन बिलीव मी डेट आई पर्सनली ऑफ दिस आइडिया डेट दिस इज द मोस्ट डिफिकल्ट टास्क टू बी अ गुड होम मेकर. इट यस इज इट इज कहने के यस लिए होममेकर है, लेकिन व्हेन यू आर वर्किंग अलोंग विथ यू नो टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज रिस्पॉन्सिबिलिटी, समटाइम्स इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू मैनेज थिंग, सो मैनेजिंग ऑन टाइम एवरीथिंग, इट्स अ ग्रेट जॉब आई शुड से, कि जो भी हाउसवाइफ है जो देख रहे हैं नहीं है, वी शुड गिव यू नो गिव अ टैप टू देम दैट दे आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। Yes, they deserved it. Okay, next one, texting or talking? टॉकिंग टॉकिंग Okay. आई कुड नॉट डू मोर ऑफ चैटिंग, थोड़ी देर के बाद लगता है कि नहीं बस अब बात कर लो, बिकॉज कम्युनिकेशन और एक वो गैप नहीं रियल रहता है, जेन्यून फीलिंग टॉकिंग में ही आती है, टॉकिंग में ही आती है, इमोशनल एंड फीलिंग. आप हर कुछ एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो इमोजीज के साथ, इन सब के साथ थोड़ा डिफिकल्ट है, टॉकिंग में यू कैन यू नो वाइंड अप जल्दी, चैटिंग जो है लॉन्ग चलती रहती है, और उसके बाद यू हैव टू वेट अभी नेक्स्ट मैसेज कब आएगा करके, बट दैट इज टॉकिंग इज यस इंस्टेंट नो। एंड दैट विद द टाइम टर्न्स आउट टू बी एडिक्शन, यू नो, विद द टेक्सटिंग एंड टाइपिंग. या ओके नेक्स्ट राइट वन, एनी बेस्ट कॉम्प्लीमेंट और कॉमेंट यू हैव रिसीव्ड सो फार ऑन यूट्यूब? देर आर मेनी मेनी मेनी, इफ आई हैव टू टेल यू वन, दैट यू आर वेरी केयरिंग, यू टेक केयर ऑफ योर फैमिली, यू नो बहुत लोग क्या होता है कि जब काम अपना जॉब करना शुरू करते हैं तो उनमें खुद एक ईगो आ जाता है कि वो बाकी सबको परे कर देते हैं, अरे भैया आप तो मैं हूँ, नाउ आई डोंट नीड टू केयर अबाउट माई हस्बैंड और बच्चे और लाइक दैट, बट वेन पीपल वॉच माई वीडियोज आई गिव फुल अटेंशन टू माई फैमिली मेम्बर्स, आई डोंट यू नो बी इन दैट भाई अब तो उनको मुझे देना चाहिए क्योंकि मैं अच्छा खासा कमा रही हूँ, ऐसा नहीं, तो दैट केयरिंग वाला स्टफ, एंड दे एक्सप्लेन इन देयर वे, बहुत लंबा लंबा लिख के इतना भेजते हैं कि समटाइम्स यू नो आई फील ओवरवेलम्ड आल्सो, कि यू नो लोग इतना पहचान पाते हैं, कुछ लोग बहुत लॉयल होते हैं ना, आपको बहुत अच्छी तरह पहचान पाते हैं कि आपके दिल के अंदर जो बात होती है वो कह के चले जाते हैं, एंड एट दैट कभी कभी लगता है यार इतना अच्छा समझ रहे हैं, अगर प्रैक्टिकली साथ में होते तो कितना अच्छा होता, तो एंड इन दिस फास्ट पेस्ड वर्ल्ड, अगर कोई आपको टाइम दे रहा है, इवन 5 मिनट, 2-3 मिनट भी आप में इंटरेस्ट दिखा रहा है, तो आई थिंक वो भी बहुत एक सेल्फ हीलिंग बहुत प्रैक्टिस बड़ी है बात है, लोग आपके अभी लिए. देखिए कितने सारे, अभी हमको हजारों मैसेजेस आते हैं, उसमें से 200 300 लोग या मैक्सिमम 500 लोग आपको मैसेज करते हैं, तो सोचो वो 500 लोग भी आपको कितना प्यार करते हैं कि आप वो टाइम निकाल के, एंड एक एक के मैसेज इतने लंबे लंबे होते हैं कि आपको ऑटोमेटिक समझ में आता है कि आपके बारे में वो लोग कितना केयरिंग है, आपको कितना मानते हैं, आपसे कितना मोटिवेटेड है, कितना इन्फ्लुएंस्ड है, एंड जब आप उनका मैसेज पढ़ते हो ना, जब आप काम करते हो
ऑटोमेटिक अगर आप कहीं ना कहीं डिप्रेस या कहीं डिमोटिवेट हो रहे होते हैं ना, वो मैसेजेस जो आपको फिर से पकअप कर देते हैं कि आप दोबारा अपने ट्रैक पे जो है फुल स्पीड में काम करना शुरू कर देते हो. तो वर्ड्स में शायद मैं उनको अभी एक्सप्लेन नहीं कर पाऊं कि वो कॉम्प्लीमेंट क्या था, बट आपकी लाइफ पे बहुत इन्फ्लुएंस करता है कि आप अपने काम को जो है बराबर कर पाओ. यस, सो ट्रू. एंड नेक्स्ट वन, वन सब्जेक्ट दैट यू हेट. मैथ्स ओके. अच्छी नहीं लगती, उसमें मेनली ट्रिग्नोमेट्री. जब 10th में इधर थे मेरे को ट्रिग्नोमेट्री में ये सैन कॉस थीटा वाला तो कभी समझ में ही नहीं आया. पहले तो आपको वो तो मुझे टेबल लग याद करनी पड़ेगी. पहले टेबल याद करो, वो कितना भी याद करो मुझे समझता नहीं था वो. मैं बोलती भैया एग्जाम में आया तो कितना भी, उसके लिए ट्यूशन भी लगाए. मैंने जिंदगी में कभी ट्यूशन नहीं लगाई, लेकिन उसके लिए मैंने ट्यूशन लगवाई, लेकिन फिर भी समझ में नहीं आया वो. यस. तो मैथ्स बिल्कुल नहीं पसंद. अदरवाइज आई डू अच्छा कैलकुलेशन, क्योंकि अकाउंट्स तो आई आई एम परफेक्ट अकाउंट्स में, लेकिन बट मैथ्स उसमें कुछ एरियाज कैन. हैं जो बहुत ट्रिगरिंग होते हैं मैथ्स में, सब हाँ नहीं मैथ्स बट में थोड़े. हाँ एल्जेब्रा ये ट्रिग्नोमेट्री बड़ी टफ लगती थी मेरे को. लगता है यार ये जिंदगी में ट्रिग्नोमेट्री कहीं काम तो आए नहीं, क्यों इतना दिमाग खराब करते हैं ये लोग बचपन में. हाँ, दिस इज ट्रू कि ट्रिग्नोमेट्री का कोई इतना इम्पोर्टेंट रोल नहीं है, बट कोई वो रोल ही है नहीं है, फिर भी. लेकिन बच्चों को बेचारों को परेशान करके रख देते हैं कि आ गया तो भाई वहां पे तो नंबर गुल्ली होने हैं. और उसी पे आई थिंक सबसे ज्यादा वर्ड प्रॉब्लम्स उसी पे बनते हैं कि आप पहले वो टेबल हाँ याद करो, फिर आप फिगर बनाओ, फिर आप सॉल्व कर पाओगे. एंड उसकी वजह से पता है कुछ ज्योमेट्री अभी आई थी, ज्योमेट्री थी जिसमें ज्योमेट्री का ढक्कन ओपन करे तो प्रिंटेड आता था उसके ऊपर ट्रिग्नोमेट्री का टेबल एंड साइड में एल्जेब्रा के कुछ. तो स्पेसिफिकली मेरे को तो एक्चुअली वो कितना भी याद भी रहे तो भी समझ में आता नहीं था, सामने रहे तो भी समझ में नहीं आता था. वो ज्योमेट्री भी थी जिसमें वो टेबल बना रहता था, और लेकिन वो उसका एक कोई फायदा सपोर्टिंग नहीं. एक टेबल, वो हर हर फील्ड में, उसके हर सब टॉपिक में ही है. आई थिंक साइन कॉस. राइट. ओके, नेक्स्ट वन, योर बिगेस्ट फियर. कोई फियर है ही नहीं पूछा जाए, क्योंकि जिसको मरने से डर जिसको लगता है उसको फियर होता है, लेकिन मरने का भी कोई डर नहीं है, क्योंकि लाइफ में जो भी अचीव करना था सब कुछ हो गया है. अब बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो लोग अच्छे स्टेज पे आए, वही है और तो कुछ नहीं है. तो सब कुछ सही तरीके से जब तक आप कर रहे हो ना अपनी जिंदगी में, आप किसी को हर्ट नहीं कर रहे हो, किसी को हानि नहीं पहुंचा रहे हो, क्योंकि आपको डर तब लगता है आपको एक गलत काम करो और आपको ये लगे भैया ये किसी को पता लग गया तो क्या होगा, तो मेरी जिंदगी में वो आप टू तो क्या फेज्ड होगा नहीं हो, वाला. यू आर हाँ रियल. तो वो हाँ तो क्या होगा, अरे भाई किसी को पता लग गया तो वो है ही नहीं, तो अब किसका डरना. तो एंड वी फिलहाल आर तो हेयर कोई टू फियर लीड अ नहीं. लाइफ, और लाइफ तो जर्नी है ही. हाँ जी यस, हाँ जी. इट्स वेरी शॉर्ट लिव्ड. ओके, लाइब्रेरी और म्यूजियम्स, व्हाट यू वांना पिक. म्यूजियम्स, ओके. लाइब्रेरी, पढ़ाई बस हो गई, जब तक करनी थी कर लिया, अब कुछ नहीं पढ़ना है. ओके, समर और विंटर. विंटर्स विंटर्स बिकॉज आई स्वेट अ लॉट, एंड गर्मी में तो उसके यहाँ की, आई स्टे इन विजयवाड़ा, जनरली आप कहीं और रहते हो दिल्ली में या कहीं पे, तो वहां पे गर्मी हो या सर्दी हो बेयरेबल है, बट यहाँ पे विजयवाड़ा में क्या है ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है, तो यू स्वेट अ लॉट एंड दैट चिप चिप वाला स्टफ थोड़ा कभी कभी ज्यादा होने की वजह से ना इरिटेशन आती है. तो चाहे यहाँ पे विजयवाड़ा में अभी एक्चुअली ये विंटर सीजन है, लेकिन फिर भी एसी चल रहा है अभी. सो यहाँ पे ठंडी तो बिल्कुल पड़ती नहीं है, स्वेटर्स तो पहने ही नहीं है पिछले 10 सालों से, 10-15 सालों से. कभी दिल्ली में जब थे तो इतनी ठंड पड़ती थी कि ऑफिस ऑफिस बोल रही हो, कॉलेज जाते टाइम पूरा रेडी होने के बाद घर से बाहर कदम रखने के बाद वापस आ जाती थी मैं, इतनी ठंडी होती थी. तो मैंने अपना जो ग्रेजुएशन है दिल्ली यूनिवर्सिटी में जीसस सेंट मैरी कॉलेज से किया है. ओके. तो सो वहां राइट नाउ यू पे आर इन हैदराबाद और इन विजयवाड़ा, बिकॉज यू हैव अपलोडेड विजयवाड़ा वीडियो. विजयवाड़ा ओके, विजयवाड़ा विजयवाड़ा, सो डेट मस्ट बी विजयवाड़ा प्री में शॉर्ट. मेरे, हाँ हाँ हैदराबाद में मेरे पेरेंट्स रहते हैं, शादी होने के बाद वी केम टू विजयवाड़ा. ओके ओके, नेक्स्ट वन, रीडिंग और राइटिंग. रीडिंग ओके, लास्ट वन, रियलिटी टीवी और फिक्शनल ड्रामा. रियलिटी बिकॉज आई प्रिफर रियलिटी, क्योंकि एक पॉइंट तक के बाद वो खत्म हो जाता है कि
कि फिक्शनल ये ड्रामा वामा जो है सालों साल कंटिन्यू होते रहते हैं. तो आई लाइक रियलिटी टीवी शोज जैसे जो बिग बॉस हो गया टाइप, एंड एनी रियलिटी अदर शोज जैसे कोई सिंगिंग कॉम्पिटिशन हो गया, एंड आई एम गुड सिंगर ऑल्सो, तो वो ओके, सारी चीजें. हाँ आई लाइक रियलिटी वन. सो यू वर एबल टू वॉच बिग बॉस दिस सीजन? No, I did not watch at all, not even a single this thing, because क्या बोलते हैं ये जो सुशांत सिंह का जब हो गया था ना ये, तो उसके बाद से दिल नहीं किया कुछ देखने का. एंड बहुत सारे लोग बोल भी रहे सलमान खान का ऑल दोस थिंग्स, तो एक्चुअली तो आई डिड नॉट गेट टाइम, एंड अदरवाइज ऑल्सो वो इंटरेस्ट नहीं था. उससे पहले कुछ स्टार्टिंग के 3-4 सीजन आई वॉच, एंड लेटर ऑन आई डिड नॉट. तो दैट इज बट दैट्स ग्रेट दैट यू नो वी नीड टू लिव इन प्रेजेंट एंड वी नीड टू लिव विद रियलिटी. यस, सो मैम विद दिस वी हैव कम टू द लास्टिंग पार्ट ऑफ दिस कॉन्वर्सेशन एंड इट वॉज वंडरफुल टॉकिंग टू यू. नाउ एज यू सेड दैट यू आर क्वाइट बिजी, यू आर नॉट एबल टू सेंड रिप्लाइज टू ऑल योर डीएम्स, सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू टू काइंडली जस्ट गिव अ लास्ट मैसेज टू ऑल योर फैंस हेयर. All my fans. Yes. यहाँ पे आपके मदर मैसेज कर, स्वाति आई वुड लाइक टू मीट यू इन फ्यूचर विद अजीम. आपके मदर मैसेज कर रहे हैं. Yes. डेफिनेटली डेफिनेटली आई वुड लव टू मीट Yes. She is अजीम एंड greatly यू. impressed with your personality. थैंक यू सो मच. मैं पूरी कोशिश करूंगी. आप रहते कहाँ हैं अभी? We are from UP. यूपी. ओके, Yes. सो हैव यू एवर कम टू हैदराबाद और ऑल दोस प्लेसेस नियर बाय? No, no, not yet. But I am placed in companies, so very soon I will be getting joining in that corporate world. So ओके my four locations I have got: Mumbai, Pune, Hyderabad, and Bangalore. So I am ओके praying that I can get that Hyderabad location. Then I will be there. ओके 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 ठीक है, विल डेफिनेटली मीट. क्या बोलते हैं, जब जन्नत ने सोचा ये मीटिंग हो गई तो वो वाली Yes. मीटिंग भी हो ही जाएगी. Yes. सो एंड लास्ट मैसेज टू पीपल हु आर मैसेजिंग एंड ऑल दोस हु विल बी वॉचिंग लेटर दिस चिटचैट शो, मेरा तो बस यही मैसेज है, एक ही जिंदगी है, तो आपके मन में जो आता है वो कर लीजिए. कौन क्या सोचेगा उसके बारे में बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि अगर आप लोगों के बारे में सोचेंगे ना, आप जी नहीं पाएंगे. अगर आपके दिल में करता है मन कुछ करने का जो आपने आज तक कभी नहीं किया है, बट आपके दिल में बहुत ज्यादा है कि आपको करना है करना है करना है, तो कर देना चाहिए. क्योंकि मैं तो उसी एटीट्यूड में चलती हूँ, क्योंकि मैं अगर जिद पे आ जाती हूँ मैं फिर किसी की सुनती नहीं हूँ. क्योंकि हर एक पॉइंट पे, जैसे अभी मैं ब्यूटी पेजेंट में हर चीज में मेरे हस्बैंड का सपोर्ट रहता है, लेकिन फिर उनकी तरफ से कभी कभी क्वेश्चन मार्क आता है, क्या ये जरूरी है? मे बी उनके लिए नहीं होगा लेकिन आपके लिए होगा. तो अगर आपके मन में आया है, अगर आपको लगता है भाई इन्होंने ऐसा बोल दिया, करें या नहीं करें, मैं आपके शादीशुदा लोगों की बात नहीं कर रही हूँ, अगर आपकी शादी नहीं होती, घर में आपके खुद के पेरेंट्स हैं, आपके भाई बहन ही होते हैं, वो भी आपको कहीं ना कहीं रोकते टोकते रहते हैं, लेकिन अगर आपके दिल में आपकी लाइफ है, आपको मालूम है आपकी कैपेबिलिटीज के बारे में, आपसे ज्यादा बेहतर कोई नहीं जानता है. सो अगर आपको लगता है आपको ये करना चाहिए तो आपको करना चाहिए. उसके बाद आप रिलेटिव्स क्या सोचेंगे, बाहर के लोग क्या सोचेंगे, उसके बारे में बिल्कुल मत सोचो. सो वॉट एवर गोल्स यू हैव उसको आप ही फुलफिल कर सकते हो, किसी की दान दया पे कुछ होने वाला नहीं है. तो इफ यू थिंक आपको करना चाहिए तो यू शुड डेफिनेटली गो अहेड. तो मैं वही कहना चाहूंगी आज के इस चिट चैट शो में जो भी ये देख रहा है, तो कि कोई भी अगर मोटिवेट होके कोई अच्छा स्टेप लेता है, तो ये जो शो है या जो मेरा यूट्यूब स्टार्ट करने का जो मोटिव है वो फुलफिल हो जाएगा. Yes, for sure, absolutely. And I think this is the bestest message, last message to all the people that yes, life is very short-lived. It is temporary, but how you are leading that is the main thing. Yes, and you explained it in very crisply, very crisp, in a clear crystal way. थैंक यू अजीत, थैंक यू सो मच. एंड इट्स वेरी नाइस टॉकिंग टू यू, बिकॉज आई डिड नॉट फील कि मैं किसी नए इंसान से बात कर रही हूँ, बिकॉज We have been so कॉन्वर्सेशन जो है frank. बहुत ही तो कॉन्वर्सेशन बहुत फ्री फ्रैंक रही. सो आई लव्ड इट एंड होप विल बी डूइंग अ शो अगेन. Yes, on any specific topic. Yes, definitely. Yes. And ma'am, here Shruti is saying, please tell about your Mrs. India contest. So Shruti, she has told already, and you can this video will be uploaded, then you can check out.
And you can also check my playlist there. I have created a Mrs. India वाला playlist. तो आप वहां जाके सारे वीडियोस देख सकते हैं that how I went to audition and what was the journey. Everything you can watch over there and go ahead. यस एंड भारती सिंह ऑल द बेस्ट फॉर अपकमिंग वीडियोस. मे गॉड ब्लेस यू स्वाति. थैंक यू भारती. थैंक यू सो मच. यस एंड वी गॉट ग्रेट ट्रैफिक ड्यूरिंग दिस लाइव. ऑल योर फैन फॉलोइंग इज हियर. यस एंड मैम नाउ आई वुड लाइक टू नो योर ओपिनियन ऑन ऑन आवर शो दैट इज मीट एंड ग्रीट. हाउ इट हैज बीन योर एक्सपीरियंस टुडे. It's great, and on live on Instagram, it's my first live with somebody like chit ओके chat show. It's the first, and when you actually messaged me, I was like, because there are so many scams also which are going these days. यस People send you messages that we want to do, we want you to be as our brand ambassador, and we want interview. There ऑन अ are so many पेड scams बेसिस. also. Yeah. So as and when I received message, first of all, I just saw your page and related everything, whether it is genuine or not. I checked all your pages, and once I checked all those, then I replied you. And it is very, it's यस not only for the interview, but otherwise also, because whatever links have been given in the messages, those links are directing to your bank accounts also, and they'll ask यस you to fill the form. And once you fill it, you fill your information, your account will get tracked or hacked. So it's very एंड दिस important, मस्ट बी द फर्स्ट don't स्टेप. be. इट फर्स्ट वी Yes, नो दैट yes, पर्सन. yes. First of all, whenever somebody message you, don't be in the anxiety किसी की मुझे किसी सेलिब्रिटी ने मैसेज कर दिया, मुझे इतनी बड़ी ब्रांड से मैसेज आ गया. बिकॉज वॉट दे डू, दे पुट द फेक डिस्प्ले अकाउंट्स आर पिक्चर देयर. ऑफ द ब्रांड. वो क्या करते हैं, ब्रांड का जो डिस्प्ले पिक्चर होता है अपने डीपी में लगा देते हैं. जब मैसेज आता है तो बंदा ऑटोमेटिक बहुत ओवर एक्साइटेड हो जाता है, भैया इतना ये आ गया. तो पहले एक्साइटमेंट से पहले वेरिफिकेशन जरूरी है. सो वेरीफाई यस करने के बाद यू शुड गो अहेड फॉर एनीथिंग. लेट इट बी हेयर और कहीं भी. आपको कभी कभी कोई नॉर्मल भी मैसेज आते हैं, इट्स नॉट ओनली कि यूट्यूबर्स, जनरल पब्लिक के लिए भी. एंड आजकल इससे पहले तक आधार कार्ड का नंबर, जो मैं एक इन्फॉर्मेशन ही बता रही हूँ, आधार कार्ड का नंबर जो है हर कोई पूछता था. अगर अभी आधार कार्ड का कोई नंबर पूछता है तो इट्स अ क्राइम, बिकॉज नो बडी आर सपोज टू टेल दैट, बिकॉज आपका पूरा चिट्ठा आधार कार्ड के साथ रिलेटेड होता है. कनेक्टेड अगर आपसे कोई पूछ ही रहा है, अभी पहले तो पूछते थे घर पे आके भी, आधार कार्ड नंबर दे दो, हम लोग सेंसिस के लिए आए इसके लिए आए करके पूछते थे. लेकिन अब से अगर कोई आधार कार्ड का नंबर पूछता है तो आपको नहीं देना है, सीधा जिसने पूछा है उसकी रिपोर्ट कर सकते हो आप. बिकॉज अगर वो पूछ रहा है किसी रॉन्ग मोटिव के साथ ही पूछ रहा है, तो पूरी वेरिफिकेशन के बाद व्हेन आई कंफर्म माई सेल्फ दैट इट इज यू ओनली, देन आई रिप्लाइड. एंड दिस इज हाउ इट एंडेड विद अ ग्रेट चिटचैट शो. यस एंड मैम नाउ आई वुड लव टू नो एनी टाइप ऑफ फ्यूचर प्लान्स यू आर हैविंग. एनी पर्टिकुलर लॉन्ग टर्म गोल्स. फ्यूचर प्लान्स तो फिलहाल तो लाइक द वे आई एम कंटिन्यूइंग, आई विल बी कंटिन्यूइंग दिस. जब तक हूँ मैं तब तक तो आई विल कंटिन्यू. एंड मैंने आई हैव स्टार्टेड माई वेबसाइट ऑल्सो 1.5 ईयर बैक, वेन आई एम प्रोवाइडिंग सम ई बुक्स ऑल्सो, एंड आई एम थिंकिंग टू ओके स्टार्ट डिजिटल मार्केटिंग क्लासेस ऑल्सो. डिजिटल मार्केटिंग, हाउ टू डू डिजिटल मार्केटिंग, बिकॉज देर आर सो मेनी थिंग्स इन डिजिटल मार्केटिंग. ई मेल मार्केटिंग होता है, एंड देन ऐसे सोशल मीडिया प्रमोशन होते हैं पेजेस के. तो ऑल दैट आई नो, बट ओनली थिंग इज इम्प्लीमेंट. वेन यू आर वन इन टू वन सोशल मीडिया, यू आर नॉट एबल टू डिस्ट्रीब्यूट योर टाइम इन अदर स्टफ. सो आई एम थिंकिंग टू डू दैट, बट बिकॉज लैक ऑफ टाइम हो रहा है तो वो मैनेज नहीं हो पा रहा है. सो नाउ आई एम थिंकिंग कि ग्रेजुअली आई विल गिव मॉड्यूल्स एंड कोर्सेज ऑफ डिजिटल मार्केटिंग ऑल्सो. सो देर इज सो मच वर्क इज देयर बिहाइंड द स्क्रीन. तो वो सब फिनिश करने के बाद, बट डेफिनेटली आई विल डू दैट डिजिटल मार्केटिंग वाला स्टफ. सो दैट इज माई फ्यूचर प्लान, एंड करेंटली तो ये चल रहा है. यस बट वंस अगेन आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट यू एंड आई विश यू लक इन योर फ्यूचर एंडेवर्स एंड फॉर दिस वेंचर ऑल्सो. एंड वी वुड लव टू नो टू वॉच दैट ऑल्सो सुपर सून. सो विद दिस थैंक इट्स यू अ सो रैप मच. एंड इट वॉज प्लेजर वंडरफुल टॉकिंग टू यू मैम. चैटिंग विद यू वी हैड अ ब्लास्ट. वी हैड ग्रेट टाइम. आई होप यू इंजॉयड. Yes, definitely. You can see that smile on my face, that how much I enjoy. The way I started, last तक कोई भी कम नहीं हुआ है. That zeal and that excitement अभी तक जारी है. So I really enjoyed with you. यस सो ऑल राइट मैम नाउ इट्स अ डे स्टार्ट. सो आई वुड लव टू विश यू दैट हैव अ ग्रेट डे अहेड एंड ऑल्सो कन्वे माई रिगार्ड्स टू योर फैमिली. Definitely, definitely. Thank you so much. यस ऑल राइट.
बाय बाय मैम, ऑल राइट, बाय बाय अजी. बाय, बेस्ट रिगार्ड्स.